Okay, guys, I think I am live. I'm just experimenting with YouTube Live today. It is going to be a new way in which I'm going to explore the YouTube Live. I'm going to Okay, great. So I am live right now. I was just checking on my phone whether it is working or not, and I can see that I'm live right now. So we are going to begin very quickly with today's shift to analysis of UGC NET paper. But as soon as we do that, I would just want to know if I'm audible and I'm visible to all of you, and my screen is visible to you. So sorry for the initial confusion. I was just trying out a new software so that I can present my screen to you guys, and the software is working fine, as I can see that on my mobile phone. Just want to know from you guys whether I'm properly audible and I'm visible so that we can start with the session of today. Great. Mayur Salvi says, yes, I am audible and visible. Perfect, perfect. Okay. So, guys, yesterday's live was when I was discussing UGC NET question paper of 14th June 2023, shift one. Today I have a slightly different format in which I'm going to talk about shift two question paper. The reason why I've changed the format is that I wanted to show you the questions, and I wanted to show you from where those questions are taken, and also tell you some remarks that you can note and keep in mind when you're preparing for the December attempt. But before we go any further, I want to first talk about the cutoff, because I saw that a lot of people yesterday were commenting that where did Arpita talk about the cutoff. So I want to talk about the cutoff first in this video, and then we are going to proceed with other things. I have a lot of things to show you in today's live. I have all of them tagged in one place. So I'm going to take you through all these notes as well. Sorry for the. Okay. So this is what I am expecting the cutoff would look like this time. For general category, net cutoff would be 58%. For JRF, it would be around 63-64%. For EWS, OBC, ST, SC, and PWD, you can see the cutoff right in front of you. Just wanted to know if you are able to see the cutoff. Yes, Mayur Salvi is saying that I got 54 right in shift two. 54 right out of 150 questions, are you saying? Or are you talking about just paper two? Mayur, my question to you is this. Right. So just wanted to know from you guys whether the cutoff is visible to all of you. General category 58%, JRF 64%, EWS May, the cutoff of net would be around 53%, and for JRF it would be 59%. Great. Now that you have had a look at the cutoff, which is in percentage and not in percentile, again I'm saying, because I would want you to calculate the percentage. Let's just go by percentage, because percentile calculation is a little difficult for each of you to do. That's why I'm sticking to the percentage. And this is the cutoff. You might feel that the cutoff is low this time. The cutoff might be very high. The reason why I'm saying that the cutoff would be around 58%, because the paper was moderate to easy level. It wasn't difficult at all. We are going to go through almost all the questions of shift two today, and you'll see yourself that the paper wasn't very difficult. It was moderate, and for people who knew how to prepare, it was an easy paper. Okay, how it was that, we'll get to this very quickly. Okay, so this is the cutoff. You can just click a screenshot if you want, so that you can save this cutoff. And if you want, I can also zoom this so that it can fill your entire screen. Okay, now that you've taken the screenshot, let us move forward and look at the UGC NET question paper for shift two.
Again, one more thing I wanted to know from all of you right here is that the entire question paper, both shift one, shift two, and both paper one and paper two is available on our on our Google Drive. You can get the link of the drive where all the four papers are there, which you can easily download by just putting a message to my team on 797660371. My team will give you a link by which you can you can very easily, very quickly download the question paper with the answer keys. So every question here you see has the answer written. Okay, now without any further delay, let's jump right into the question paper. So what I have done is that I have given you two different boxes. One is a purple color box and one is a pinkish reddish colored box. Purple color box is for people who are a part of my online course. So this in purple color box, I'm writing exactly where I was teaching this, teaching this topic in the entire course. So I've written module and chapter. I'm also going to show you on Chrome. The pink colored box that you can see is for people who are not preparing from the online course. They might be preparing on their own through some guidebooks, through some other books. They might be using notes of some other friends or seniors, or they might be preparing from other coaching institutes. So for them, what key points they have to keep in mind, I have noted that down. So this YouTube Live is going to help both the students, those who are a part of my online course, and those who are preparing on their own. Okay, right. So let us begin with the first question, which is on one of the poems of D.H. Lawrence. Okay, now they have asked to identify the poem. Now, guys, D.H. Lawrence, we cover in detail in our online course. It is right there in module number one, British Literature, under chapter 11, Modern Age. I'll tell you how you can search this. So, just a second. Okay. So you can very quickly search this when you go to the website. You can go to the full course syllabus, and under full course syllabus, if you press Control F, you'll find a search bar where you can type down the name of the writer. For example, Lawrence I'm typing. So it is going to directly take you to where this lecture is. It is under chapter number 11, Modern Age in D.H. Lawrence, okay, under novelist section. So what I'm trying to tell you is that anybody who is preparing on their own, please refer to the syllabus. This is available free of cost. The lectures, the PDF material that we give, that would not be displayed to you, but this entire syllabus is available to everyone. So keep referring to the syllabus so that you know who are the writers which you have to study and how you have to study these writers. For that, I have my PDFs in handy. I'm going to show that to you when and wherever it is required. So now coming to a writer like D.H. Lawrence, now we know that D.H. Lawrence is mostly famous for his novels. And the question is coming from one of his poems, right? So what is important for you guys to know is that detailed study of minor works, major works is important for writers like D.H. Lawrence. You are definitely going to read works like Sons and Lovers and all these major works you will have to read. But at the same time, you have to also read important other important genres. So if there is a novelist like D.H. Lawrence, or there's a writer like T.S. Eliot who has written drama, who has written poetry, who has also written some essays, so you have to read all of them. Like, you need to know. I'm not saying you to read the exact text, but you need to at least know all of them. You cannot just read the main text. You have to read the poetry as well. Okay, now, so detailed study of major works is very important. Important lines you should be knowing. And some authors are more famous for their novels. Don't ignore other genres. Don't just read like Sons and Lovers. Also focus on other poems or other dramas of the author. A comprehensive study is very, very important. Okay. Now, moving ahead, I have just taken few questions because discussing all 100 of them would not be possible. So what I've done is that I have tried and taken questions which are different. Okay, I have tried to skip
सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चन बिकॉज आई ऑलरेडी टेल यू कि क्या देखना है. फॉर एग्जाम्पल इन केस ऑफ डी एच लॉरेंस वी जस्ट सॉ दैट यू हैव टू लुक एट ऑल द जॉनराज ऑफ द इम्पॉर्टेंट राइटर्स. यू कैनॉट जस्ट फोकस ऑन द मेन मेन जॉनर फॉर विच दैट राइटर इज नोन फॉर. फॉर एग्जाम्पल शेक्सपियर, ही इज नोन फॉर हिज ड्रामाज, राइट? बट यू हैव टू ऑल्सो रीड हिज पोएट्री. ही वॉजंट राइटिंग नॉवल्स, ही वॉजंट राइटिंग एसेज, बट ही वॉज राइटिंग पोएट्री. सो इम्पॉर्टेंट सोनेट्स ऑफ शेक्सपियर हैज टू बी टैकल्ड, राइट? सो फ्रॉम दिस क्वेश्चन द की टेक अवे इज दैट डोंट इग्नोर अदर जॉनराज ऑफ अ पर्टिकुलर ऑथर. ही माइट बी फेमस फॉर अ पर्टिकुलर काइंड ऑफ वर्क, फॉर एग्जाम्पल हिज नॉवल्स और पोएट्री. यू हैव टू रीड अदर वर्क्स as well. Okay, moving ahead, the next is this is a question about myth, and this is directly from literary theory structuralism. Roland Barthes is a writer that we study in literary theory module number 7. Just you have to go to module number 7, move down to literary theory, and you will find Roland Barthes. So Roland Barthes is right here in structuralism. This is the writer that you should be studying. ओके नाउ इसका इस क्वेश्चन का मतलब ये नहीं है कि आपको सिर्फ रोलन बात के बारे में पढ़ना है. यू हैव टू ऑल्सो लुक एट ऑल द अदर थियोरीज. लुइस एल्थ्रूजर, मिकेल फुको. आप देखेंगे यहाँ पे वी ऑल्सो हैव मिकेल फुको, वी ऑल्सो हैव लुइस एल्थ्रूजर. ओके, सो लुइस एल्थ्रूजर यू कैन जस्ट सर्च. लुइस एल्थ्रूजर कम्स अंडर मार्क्सिज्म, सो यू हैव टू ऑल्सो स्टडी हिम. सो अगर कोई क्वेश्चन आपको दिख रहा है जिसमें से करेक्ट ऑप्शन कुछ है बट बाकी राइटर्स को भी आपको पढ़ना है, यू कैन नॉट स्किप देम. Right, moving ahead to the next question. Now this is from nature nurture debate in linguistics. So linguistics jo hai, this topic is covered under psychoanalytical criticism because that talks about how language is formed when we were a small kid. Okay, how did we learn language? So Noam Chomsky se ye question hai. Again, you just have to move to psychoanalytical criticism and here you'll find Noam Chomsky, right? I have written down chapter and module. So those who are a part of online course, they keep asking that which literary theory is important. So this, the reason why I'm mentioning all the literary theories here is that to tell you that no literary theory is less or more important. All the literary theories are equally important. Har kisi se question aata hai. Structuralism se aa raha hai. Post analytical criticism se aa raha hai. Psychoanalytical criticism se aa raha hai. Similarly, new historicism se bhi aage aap dekhenge question hai. So all the literary theories are important. Now, this was a question from literary theory. What is important here is again the same thing. All the four writers are important. Claudie Lévi-Strauss, Noam Chomsky, Roland Barthes, and Richard Rothery. Charo important hai. All these writers you must know. Now for somebody who has skipped literary theory and sat for the exam would feel that the syllabus was, the question paper was out of syllabus. Why? Because so many writers are there जो आपको पता ही नहीं होंगे. But ये सारे writers theory का बहुत important part है. Right? For example, see, Claudie Lévi-Strauss is from structuralism. Now, the next one, Noam Chomsky, we just saw from psychoanalytical criticism. Roland Barthes. Roland Barthes is right here from structuralism. You'll find it lesson number 9. Roland Barthes. So, all of them are important. Okay? Just checking once again if the screen, audio, everything is working fine. I'm just waiting for students to reply. Tapti Das is asking, ma'am, can you please share the link of the PDFs here? Sure, Tapti, I'll just do that. Just give me a second. You can also download it from... just a second. I have to take it from yesterday's video. I posted it in the video ke pin chat mein. I am not so good with the technology, so please forgive me for the delay that is happening. I am going to get better with it. Okay. So I'm posting it right here. Yes. So I've posted the question paper answer key PDF as well as the module wise syllabus, which I'm displaying right here. So both the things I've posted, you can check that out if you want. Okay, you'll find my, the
the links that I've given in the comment section. Okay, moving forward to question number 5. Now, this is from Plato. Plato, again, we know is from literary criticism. Greek critics ke andar ye aate hain. I am showing you simultaneously so that anybody of you who is a part of the online course should not feel as if ye topic covered nahi tha. So, Greek critics ke andar lesson number 2 is Plato. Now, what is important here is that names of all the books of famous critics must be learned. Just knowing the concepts ki Plato ne kya kya main theories di thi, just knowing that is not enough. You need to know the names of the books. Kyunki ye charo jo puche gaye hain, ye books ke name hain. Okay, Plato ke. So that is also very, very important. Moving ahead, again, a question from English in India, Macaulay's Minutes. So module number 11, here we go. English in India, yahan pe lesson number 7 right here is Macaulay's Minute, where we tackle this. I've also mentioned the difficulty level. Now, difficulty level, which I've mentioned, is according to the people who are a part of my online course. Okay, I'm not giving the difficulty level for general people. Why? Because sabka preparation level alag alag hai. I cannot tell ki aapne wo writer padha hai ya nahi. Agar aapne wo writer padha hai, to that question might be very easy for you. Agar aapne wo topic padha hi nahi hai, then in that case it will definitely be difficult. Okay, so for people who are a part of my online course, I'm mentioning the difficulty level as well. Okay, so ye Macaulay's Minute se question tha. So again, those who say ki English in India kya hum skip kar de, 2 se 3 questions aapko dekhne ko milenge. So you cannot skip it. Moving ahead to the next question. Now, there are these 4 works, A Tale of Tab, Modest Proposer, Gulliver's Travel, and A Description of a City Shard. Now, what is important to note here is that all the important quotations from the famous work is important for you to note. You just cannot know the summaries. You have to know the opening and closing lines, important quotations, and the writing style of the author. Because dekhiye, inhone jo paragraph diya hai Gulliver Travels, zaruri nahi hai ki ek famous quotation ho. But agar aapko writing style pata hai ki kis tarike se the author was writing Gulliver Travels and how is that different from Modest Proposal, ek writer ka hi different works ke saath mein kis type ki writing style tha, then he's talking about women murdering their bastard children. So again, you can relate. Agar aapko summary pata hai, to aap dekh payenge ki kya Gulliver Travels mein aisa kuch mentioned tha, alag alag jo societies ke bare mein mentioned hai, usme kya aisa koi episode mentioned tha, wahan se you are able to understand ki kaun sa option kiske saath match karega. So this is a difficult question for those who have not looked at important quotations, writing style of the author, who don't know the summaries of the work. But it's a moderate level question for those who have read these works in detail. Detail as in those who have read the summaries in detail. Okay, moving ahead. Now, empirical research se question hai. So research, as I always say, wahan se 2-3 question aate hai. Isliye I'm just skipping this question, because aapne agar research skip kiya hai, so you will not know this question. Okay, moving ahead. This is a question where they have given 4 writers and they have given names of their works. Okay, so Gayatri Spivak, F.R. Lewis, Frederick Jameson. You can see ye charo ke charo jo hain, wo theorist hai. So module number 7, literary theory se hai. Now, as I always say, ki theory ke jo writers hai, usko aapko sabse pehle ek writer ko dekhna hai. Usne kya important concepts dekhe hain, wo dekhne hain. And saath saath you have to also see the major works ke title aapko pata hone chahiye. Okay, so let's just search 1 or 2 of them. Hum dekhte hain ki kya ye writers covered hai. All of them are covered. So if you are going to see, so Gayatri Chakravarti Spivak we cover under Indian literature. Then F.R. Lewis is again somebody who is very, very important from the point of view. The reason why he might not be visible here is because डॉट लगा हुआ है. सो आपने अगर कभी सर्च किया है तो आप सिर्फ एक नाम सर्च करिए, या तो लीविस सर्च कर लीजिए तो आपको मिल जाएगा. कई बार हम लोगों ने कहीं पे डॉट लगा रखा है, आपने डॉट नहीं लगाया तो सर्च में प्रॉब्लम आएगी. फिर फ्रेडरिक जेम्सन की बात हुई है तो जस्ट सर्च फर्स्ट और द लास्ट नेम ऑफ द ऑथर. फ्रेडरिक जेम्सन, पोस्ट मॉडर्निज्म. ओके, नाउ रिचर्ड होगर्ट इज नॉट कवर्ड इन आवर कोर्स, सो दिस इज समथिंग विच आई विल मार्क विथ रेड सो दैट यू नो दैट दिस इज अ राइटर विच इज not covered in the course. Okay, so Richard Hogarth hamare course mein covered nahi hai, but baki tino covered hai, right? Moving ahead to the next question, which is this is a question from American literature. Herman Melville se question hai. So Herman Melville ko hum cover karte hai American literature ke andar, under American writers of romantic age. Okay, so
मेलविल, हर्मल मेनविल, एज यू कैन सी लेसन नंबर 3 है अंडर दिस. इसके अंदर यू हैव टू अंडरस्टैंड कि हर्मन मेलविल को मोस्टली आप लोग जब पढ़ते हैं, इवन इफ यू आर स्टार्टिंग यू नो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल, यू जस्ट लुक एट मोबी डिक विच इज द मेन वर्क. बट यहाँ पे एक बहुत ही स्मॉल वर्क से बात करी गई है. नाउ आप लोग जब नोट्स बनाते हैं, आई विल जस्ट शो यू, मैं अब स्टूडेंट्स को कैसे नोट्स बनाने को बोलती हूँ. सो दिस इज अ सैम्पल ऑफ नोट्स मेड बाय वन ऑफ माई स्टूडेंट्स. ओके, एंड ये हर्मन वेलविल पे है. सो आप देखिए, बिली बर्ड एक वर्क है, देन मोबी डिक और वेल, इसको डिटेल में हम लोगों ने पढ़ा है, इस पे सारे पास्ट ईयर क्वेश्चन है. देन दिस इज अगेन अ वर्क. नाउ सी, 1846 में एक वर्क था दिस, अबाउट ऑथर्स एक्चुअल एक्सपीरियंस ऑन आईलैंड नोवाहकू एंड कैलिबलिस्टिक ट्राइब ऑफ टाइपी, स्टोरी ऑफ ग्रेट लव अफेयर विद अ नेटिव गर्ल. नाउ सी, इस वर्क के बारे में आपको सिर्फ इतना पता होना जरूरी है. एंड आप देखिए, अगर आपको इस वर्क के बारे में सिर्फ इतनी सी इन्फॉर्मेशन होती, सो यू कुड हैव इजीली अटेम्प्टेड दिस क्वेश्चन, एंड दिस वुड हैव बीन अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन फॉर यू. व्हाई? बिकॉज आपको अगर हर्मन मेलविले के सारे माइनर वर्क्स पता है, सो दिस वुड हैव बीन अ वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन टू आंसर. द रीजन वाई आई एम गोइंग टू शो माई नोट्स एंड आई एम गोइंग टू शो यू PDFs दैट वी गिव इन द कोर्स इज टू हेल्प यू अंडरस्टैंड कि आपको किसी भी राइटर के नोट्स किस तरीके से बनाने हैं. बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, आप हर्मन मेलविल का मोबी डिक पढ़ के जाओगे, बट वेन यूल फाइंड दिस क्वेश्चन यूल बी लाइक आई डोंट नो, यूल फील लेफ्ट आउट, यूल बी लाइक कि मेरी प्रेपरेशन करने के बाद मैं ये क्वेश्चन आंसर नहीं कर पाया. द रीजन इज दैट यू डिड नॉट डू द प्रेपरेशन इन अ प्रॉपर मैनर. ओके, नाउ लेट्स मूव अहेड टू द नेक्स्ट वर्क. नाउ ये जो चारों वर्क्स है, ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करने को बोलेगा. क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर वाले चीज पे मैंने कल बहुत डिटेल में बात करी थी इन माय शिफ्ट वन एनालिसिस, वेयर आई टोल्ड यू दैट क्रोनोलॉजिकल क्वेश्चंस कम फ्रॉम डिफरेंट एजेस. सो इफ यू नो द सीक्वेंस ऑफ द एज, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको चार वर्क्स उठा के देती हूँ ब्रिटिश लिटरेचर से. वन वर्क इज रिटन बाय जॉन ड्राइडन. ओके, फॉर एग्जाम्पल वन वर्क इज रिटन बाय जॉन ड्राइडन. नेक्स्ट वर्क, सो आपको पता है वो रेस्टोरेशन एज से है. नेक्स्ट वर्क इज रिटन बाय मे बी थॉमस साउदी या सैमुअल टेलर कोलरिज. सो आपको पता है रेस्टोरेशन के बाद ही रोमांटिक्स आया था. देन यू हैव अ वर्क बाय रॉबर्ट ब्राउनिंग. सो यू नो रॉबर्ट ब्राउनिंग कम्स इन विक्टोरियन, एंड देन देर इज अ वर्क बाय वर्जीनिया वुल्फ. सो अगर चार वर्क्स आपको मिले हैं एंड यू हैव स्टडीड द राइटर्स इन दिस क्रोनोलॉजी विच आई एम शोइंग यू राइट हियर, इन दैट केस यू डोंट हैव टू नो द पब्लिकेशन डेट ऑफ द वर्क. इफ यू जस्ट नो द फोर वर्क कमिंग फ्रॉम फोर डिफरेंट पीरियड्स, यू कैन इजिली अटेम्प्ट इट. ओके, नाउ जितने भी क्रोनोलॉजिकल क्वेश्चन आएंगे, आई एम नॉट गोइंग टू डिस्कस देम अगेन एंड अगेन, बिकॉज मुझे सेम चीज आपको बार बार समझानी है. अगेन पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म से एक वर्क है, मैंने बता दिया है. पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिटरेरी थियोरी विच यू कैनॉट स्किप. पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म के ये सारे राइटर्स है जो आपको पढ़ने हैं. मेन कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए और ये चारों राइटर्स पता होना चाहिए. यू कैन चेक आउट द यू नो चेक आउट दिस डिटेल लिस्ट विच इज अवेलेबल फ्री ऑफ कॉस्ट, सो यू कैन डाउनलोड इट. एंड इफ यू आर स्टडिंग ऑन योर ओन, यू हैव टू प्रिपेयर. सिमिलरली अब देखिए, ये चार टॉपिक्स आए हैं, चार लिटरेरी थियोरिस्ट है. दिस इज अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, मतलब मैंने वेरी इजी लिखा है इसमें. क्यों? क्योंकि ये चारों सबसे इंपॉर्टेंट लिटरेरी थियोरिस्ट है अपने अपने थियोरी वाले एरिया के, एंड उनके मेन कॉन्सेप्ट उन्होंने पिक करके बताए हैं. सो अगर आपको ये क्वेश्चन भी नहीं आ रहा है, दैट मीन्स आपने थियोरी को बिल्कुल भी ढंग से नहीं पढ़ा है. ये चारों ऑथर्स, इफ आई हेल्प यू सर्च, आप देखेंगे दे आर अ पार्ट ऑफ दिस थियोरी. मार्क्सिज्म से एंटोनियो ग्राम्स्की है, देन पियरे बॉल्जुआ इज फ्रॉम, सॉरी आई अगेन, मार्क्सिज्म से है. देन वी हैव जैक डेरिडा. आई एम ऑलवेज सेइंग कि आप दो वर्क्स मत डालिए, बिकॉज स्पेलिंग्स में हो सकता है कहीं पे मिस्टेक हो. पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म से जैक डेरिडा, इसलिए जस्ट पुट ईदर द फर्स्ट नेम और द लास्ट नेम. एंड देन वी हैव ग्राम्स्की, एंटोनियो ग्राम्स्की, अगेन मार्क्सिज्म से है. सो ऑल फोर ऑफ देम आर फ्रॉम, थ्री ऑफ देम आर फ्रॉम मार्क्सिज्म एंड वन इज फ्रॉम द अदर थ्योरी. चारों बहुत बहुत ईजी राइटर्स हैं जिनको आपको पता होना जरूरी है. ऐसे ऑन क्रिटिसिज्म से था, इट्स अ वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन, डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसलिए मैम नॉट डिस्कसिंग. चार्ल्स डिकन्स अगेन और राइटर जो आपको पता होना चाहिए. नाउ दिस इज समथिंग जहां पे स्टूडेंट्स को दिक्कत आती है. एकलिस जो राइटर है, ये काफी लोग बोलते हैं ये तो आउट ऑफ सिलेबस है. नाउ दिस क्वेश्चन इज नॉट आउट ऑफ सिलेबस. यूरोपियन लिटरेचर इज द पार्ट ऑफ इंग्लिश लिटरेचर सिलेबस. एंड यूरोपियन लिटरेचर के अंदर आप पढ़ते हैं ग्रीक लिटरेचर. ग्रीस इज अ कंट्री विच इज इन यूरोप. सो ग्रीक लिटरेचर जो है, क्लासिकल ग्रीक लिटरेचर,
वो आप पढ़ते हैं. यूरोपियन लिटरेचर इज मॉड्यूल 4 इन द ऑनलाइन कोर्स. सो दोज हु आर अ पार्ट ऑफ ऑनलाइन कोर्स, अगेन आई एम सेइंग प्लीज डोंट स्किप यूरोपियन लिटरेचर. दैट इज लेस इंपॉर्टेंट बिकॉज ब्रिटिश से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं बट यूरोपियन से आते हैं. एंड क्लासिकल ग्रीक लिटरेचर इज द फर्स्ट चैप्टर अंडर दिस, जहां पे आपको लेसन नंबर 5 एकिलस मिलते हैं. ओके, now solid study for those who are preparing on your own, what you need to understand, solid study of classical Greek and Roman literature is very important. Guidebooks mein ye kabhi bhi covered nahi hota hai. Koi bhi guidebook aap pick kariye, wo log ye pura segment skip kar dete hai, uspe kabhi information nahi hoti hai. To please go to module number 4 hum logo ke syllabus mein arpitakarwa.com mein and check out this list. Ye sare classical Greek writers and ye sare Roman writers, jisme to I even tell ki Old Testament, New Testament, jo बाइबल के दो पार्ट्स है वो भी आपको अच्छे से पता होने चाहिए. बिकॉज पैराडाइज लॉस्ट और पिलग्रिम प्रोग्रेस ऐसे बहुत सारे टेक्स्ट है जहां पे डायरेक्ट इनके रेफरेंसेस है. तो अगर आपको ये पता होगा क्या स्टोरी है क्रिश्चियनिटी की, हिस्ट्री क्या, अगर ये पता होगा, इट बिकम्स अ केक वर्क फॉर यू टू अंडरस्टैंड दोज वर्क्स. सो इस पे हम लोग 40-40 मिनट्स के दो लेक्चर्स देते हैं जिसमें वी टेल यू एवरीथिंग दैट यू नीड टू नो अबाउट बाइबल. सो ये चीज अगर आप कोर्स का पार्ट नहीं है तो भी एक बार न्यू टेस्टमेंट ओल्ड टेस्टमेंट की हिस्ट्री जरूर पढ़िए. ओके, एंड मॉड्यूल 4 रेफर करिएगा फॉर द नेम्स ऑफ ऑल द यूरोपियन राइटर्स. एज आई सेड देयर इज नो गाइड बुक इन द मार्केट जो आपको बताएगी. तो इटालियन लिटरेचर के अंदर ये सारे राइटर्स आपको पता होने चाहिए, रशियन लिटरेचर में पता होने चाहिए, जर्मन के पता होने चाहिए, फ्रेंच के सारे राइटर्स एंड अदर यूरोपियन लिटरेचर जो अलग अलग कंट्री के एक एक राइटर्स है जिनको हमने एक साथ क्लब करके दे दिया, ये सारा आपको पता होना चाहिए. ओके, अगर आपको आपने एकिलस पढ़ा होता तो आपको पता होता ये ट्रायोलॉजी के अंदर कौन सी तीन बुक्स है. आपको सिर्फ बुक्स के नाम पता होने हैं. अगेन यूरोपियन लिटरेचर में यू डोंट नीड टू गो इनटू द डिटेल ऑफ ईच एंड एवरी वर्क. कई वर्क्स आपको पता चल जाएंगे अपने आप एंड यू विल गो थ्रू पास्ट ईयर पेपर्स कि एकिलस के वर्क्स के सिर्फ नाम पूछे जा रहे, कभी भी उनके डिटेल समरी में से क्वेश्चन नहीं आ रहा. इसलिए आपको सिर्फ नाम पता होना वुड बी इनफ. ओके, मूविंग अहेड, अल्थ्रूजर, लुइस अल्थ्रूजर अभी अभी हमने देखा था ऊपर, इनसे एक क्वेश्चन आया था लुइस अल्थ्रूजर. अगेन एक और क्वेश्चन आया है लुइस अल्थ्रूजर से विच इज फ्रॉम स्टेटमेंट है रीजनिंग एनालिटिकल. अगर आपने अल्थ्रूजर पढ़ा है तो आपको इनका इंटरपोलेशन का थ्योरी पता होगा. नाउ दिस वाज अ वेरी ट्रिक क्वेश्चन. आप देखिए इंटरपोलेशन इन्होंने यहाँ भी दिया है, तो अगर आपने नीचे का क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लिया तो आप, अगर आप अल्थ्रूजर को नहीं भी जानते तो आप ये मैच द फॉलोइंग सही करके आ सकते थे बिकॉज आपको पता है कि लुइस अल्थ्रूजर इंटरपोलेशन लिखा है बिकॉज ने क्वेश्चन आया था. सो इस तरह से आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा अपना माइंड भी यूज करना पड़ेगा टू गेट दोज एक्स्ट्रा मार्क्स. ओके, इवन इफ अगेन चार्ल्स डार्विन एज वी ऑल नो इन्होंने ओरिजिन of species likha hai which became a very very important text of Victorian age. So ye pata hona zaruri hai. Now Jonathan Swift, is writer pe main thoda sa detail mein baat karna chahungi aap logo se because what happens is that students say ma'am humne Jonathan Swift ke do major works hai Gulliver Travels and Modest Proposal, ye dono hum padh ke gaye the but tab bhi hum Jonathan Swift pe ye question attempt nahi kar paaye. Now those who are not a part of my online course, let me tell you ki har author ka biography padhna bahut zyada important hai. I'm going to show you PDFs ki hum log jab students ko padhate hai so what is the sequence of writers like Jonathan Swift. Jonathan Swift is a very major writer. So इनकी जो मैं PDFs आपको दिखा रही हूँ इससे आपको पता चलेगा कि जितने भी मेजर ब्रिटिश राइटर्स हैं उनको आपको किस तरीके से और कितनी डेप्थ में पढ़ना है. बिकॉज अगर उनकी आप सिर्फ मेजर वर्क्स पढ़ के जाएंगे तो आप क्लियर नहीं कर सकते नेट. ओके, ये क्वेश्चन भी बहुत इजी लेवल का है. क्यों है, आई विल जस्ट शो यू. ओके, सो जोनाथन स्विफ्ट की अगर हम बात करते हैं तो देखिए ये 5 लेक्चर्स हम देते हैं जिसकी PDFs में अभी आपको दिखा रही हूँ. उनके पूरे वीडियो लेक्चर्स हैं बट आई एम नॉट शोइंग यू दैट बिकॉज वीडियो लेक्चर्स में पूरा आपको दिखाऊंगी सो इट इज गोइंग टू टेक अ लॉट ऑफ टाइम. सो आई एम जस्ट शोइंग यू PDF जो वीडियो लेक्चर्स के ही पॉइंटर्स से बनी हुई है. सो स्विफ्ट के बारे में सबसे पहले आपको बायोग्राफी में ये कुछ पॉइंट्स पता होने चाहिए. सो आप देखिए ये इनकी बायोग्राफी के ऊपर चल रहा है, इसका पूरा लेक्चर है जिसमें हम लोग पूरी ये चीजें समझाते हैं बट दीज आर द की टेक अवेज दैट स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए. सो अगर आप इनके बायोग्राफी में देखें तो ये सारे इनके पेन नेम्स हैं. आपसे किसी नेट में पूछा जा सकता है कि ये पेन नेम किस राइटर का था. सो अगर आपने जोनाथन स्विफ्ट की सिर्फ मॉडेस्ट प्रपोजल पढ़ा है तो भी आप इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाएंगे. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि ये चीजें आप ध्यान रखें, कहाँ पे बॉर्न हुए हैं पूछा जाता है. अगर आप अभी देखें फॉर एग्जाम्पल इफ यू लुक एट द पेपर ईयर, डबलिन में बॉर्न हुआ है. अगर आपने इस डिटेल को ध्यान से पढ़ा होता सो आप आराम से इस क्वेश्चन में जोनाथन स्विफ्ट के बारे में बात हो रही है ये पकड़ लेते. देन फादर मदर की बात करिए, अगेन इंपॉर्टेंट कहाँ पे इन्होंने स्टडीज करी है,
उसकी बात हो रही है एजुकेशन, ट्रिनिटी कॉलेज से इन्होंने पढ़ाई करी है, यहाँ पे लिखा है ट्रिनिटी कॉलेज। देन इन्होंने सैमुअल जॉनसन के साथ को ऑथर किया है कई बुक्स, इन्होंने रेवोल्यूशन के टाइम पे ये कहाँ गए थे, इन्होंने विलियम टेम्पल के साथ काम किया है, इनकी मेट एस्थर जॉनसन, ओके, हु इज द डॉटर ऑफ विलियम टेम्पल, देन डीपली अफेक्टेड बाय एस्थर जॉनसन्स डेथ, उनकी गर्लफ्रेंड जो एस्थर जॉनसन थी उनकी डेथ से, देन ही बिकेम यू नो ही डाइड आफ्टर ही बिकेम अ मिनिस्टर, आफ्टर विलियम टेम्पल डाइड ही बिकेम अ मिनिस्टर, एंड इन्होंने अपना एपिथाप लिखा है एंड ही वॉज बरीड हियर। ओके, नाउ ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल रही है, ऑर्डेन्ड इन द चर्च ऑफ इंग्लैंड, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं चर्च ऑफ इंग्लैंड। सो आप देखिए बायोग्राफी को कितना डिटेल में पढ़ना इंपॉर्टेंट है, दिस इज जस्ट वन राइटर दैट आई एम सेइंग, आपने जस्ट जोनाथन स्विफ्ट का नॉर्मल पढ़ लिया उससे नहीं होगा। पॉलिटिकल करियर के बारे में उनकी बात करिए, ये किस किस क्लब के मेंबर्स थे उसकी हमने बात करी, इनके फ्रेंड्स कौन कौन थे उसकी बात करी, और इनके बारे में किसने क्या कहा है वो चीजें हमने मेंशन करी। सो इस तरीके से आपको जोनाथन स्विफ्ट के बायोग्राफी को पढ़ना होगा। फिर बात आती है जोनाथन स्विफ्ट के माइनर वर्क्स। देखिए मेजर वर्क्स की बात करें तो बैटल ऑफ द बुक्स एंड गुलिवर ट्रेवल्स, ये दो हैं, ओके, एंड मॉडर्न प्रपोजल, तीन वर्क्स है जिनको हम डिटेल में पढ़ाते हैं बिकॉज इनसे डिटेल में क्वेश्चन आता है, जैसे अभी हमने देखा गुलिवर ट्रेवल्स पे क्वेश्चन आया था। सो ये तीन वर्क्स है, बट इसके अलावा काफी सारे माइनर वर्क्स है जो आपको पढ़ने हैं। कल काफी लोगों ने मेरे को यूट्यूब लाइव के बारे में बाद में पूछा कि मैम माइनर वर्क्स क्या होते हैं, आप थोड़ा सा बताइए। दैट इज द रीजन वाई आई एम शोइंग यू द स्क्रीन टूडे, सो दैट आई कैन शो यू माइनर वर्क्स क्या है। ये जो वर्क्स आपको अभी दिख रहे हैं ये पांचों, दे आर माइनर वर्क्स ऑफ जोनाथन स्विफ्ट। और अगर आप क्वेश्चन देखेंगे, सो आप देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन में इन्होंने पूरा का पूरा जो क्वेश्चन है वो इनकी बायोग्राफी से दिया है। कई बार हो सकता है वो आपको ड्रेपियर्स लेटर्स दे दे और बोल दे कि ये वर्क किसने लिखा है। अब अगर आपने सिर्फ ये लेक्चर को ध्यान से सुना है और इसके नोट्स को याद किया है, इट बिकम्स वेरी इजी। ये पूरे के पूरे नोट्स आपको कोर्स में मिलते हैं, सो यू डोंट हैव टू राइट दिस डाउन, बट मैं आपको सिर्फ दिखाना चाह रही हूँ कि आप अगर खुद से नोट्स बना रहे हैं, अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, सो आपको किस तरीके से नोट्स बनाने हैं। जोनाथन स्विफ्ट की बायोग्राफी के नोट्स अभी मैंने आपको दिखाए, दीज आर माइनर वर्क्स जिसमें टेल ऑफ द टब के बारे में आपको पब्लिशिंग डेट हम दे रहे हैं उसी ऑर्डर में दे रहे हैं। अगेन देखिए ये जितने भी वर्क्स हैं ये सारे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में मैंने आपको दिए हैं, इसी ऑर्डर में आपको याद करने, सो दैट आपको अगर पब्लिशिंग ईयर्स याद नहीं भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। सो टेल ऑफ द टब के बारे में ये कुछ डिटेल्स आपको पता होनी चाहिए, इसमें समरीज कहीं भी नहीं बताई गई है। देन प्रिडिक्शंस फॉर एंश्यूइंग ईयर्स, इसके बारे में ये डिटेल्स आपको पता होनी चाहिए। जर्नल ऑफ स्टेला के बारे में आपको ये डिटेल्स पता होनी चाहिए, ये स्टेला की बर्थडे की पोएम है इसलिए हमने यहाँ पे एक बर्थडे का इमेज डाला है सो दैट आपको याद करने में आसानी हो। ड्रेपियर्स लेटर्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें इन्होंने फेक कॉइन्स टू मेक प्रॉफिट के बारे में बात करी थी एंड बताया था गवर्नमेंट को कि ये क्या क्या गलत हो रहा है, क्योंकि क्रिटिसाइज किया था विलियम वुड करके एक जन थे जो कॉइन प्रोडक्शन की मोनोपोली होल्ड करते थे, इसलिए हमने यहाँ पे आपको कॉइन की इमेज दे दी सो दैट यू कैन एसोसिएट ड्रेपियर्स लेटर्स विथ कॉइन्स। देन वर्सेस ऑन द डेथ ऑफ डॉक्टर स्विफ्ट, उसके बारे में इन्होंने बात करी है उसमें क्या लाइन्स लिखी गई है ये, तो इतना सा ही आपको याद करना है बट इन सब वर्क्स की ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। देन कमिंग ऑन टू मेजर वर्क्स, उसको तो आपको ढंग से पढ़ना ही है, गुलिवर ट्रेवल्स के बारे में मेन चीजें है, लिलीपुट में क्या क्या चीजें हुई ये आपको अभी सिर्फ इमेजेस दिख रही है बिकॉज हमने वीडियो के अंदर पूरा समझाया है, यहाँ पे हम आपको सिर्फ मेन मेन डिटेल्स देते हैं सो दैट आप इसी को रिवाइज करके एग्जाम में जा पाए, जिसने भी पूरा वीडियो सुना ही नोज व्हाट ऑल ऑफ दिस इज। सिमिलरली इसी तरह से अगर आप खुद के नोट्स बना रहे तो आपको भी इसी तरीके से नोट्स बनाने, समरी लिख के चार चार पांच पांच पन्ने मत भरिए, यूज इमेजेस, यूज डायग्राम्स, यूज माइंड मैप सो दैट आपका दिमाग बेटर तरीके से रिटेन कर पाए चीजों को। ओके, ये चारों सेक्शंस है एंड फैक्ट्स एंड कोट्स, जैसे मैंने आपको बताया कई कोट्स आपको याद रखने बहुत जरूरी है, ये कुछ नए वर्ड्स थे जो डिक्शनरी में ऐड हुए आफ्टर गुलिवर ट्रेवल्स वाज रिटन, सो इस तरीके से आपको गुलिवर ट्रेवल्स को पढ़ना है। देन बैटल ऑफ बुक्स की बात करते हैं तो बैटल ऑफ बुक्स का इंट्रोडक्शन है, देन बैकग्राउंड है जिसमें एक एंशियंट मॉडर्न में कौन कौन कहाँ था, फिर बैटल में क्या हुआ, किन किन गॉड्स की बात हुई उसमें से एंशियंट में कौन थे, मॉडर्न में कौन थे, अटैक किसने किसको किया है उसकी बात हुई है, होमर ने, अभी आपको हो सकता है देख के लग रहा हो कि बाप रे ये तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, बट गाइज दिस इज एक्चुअली वॉट यूजीसी नेट इंग्लिश इज ऑल अबाउट, इट इज नॉट सिंपल। अभी हम सिर्फ एक राइटर की बात कर रहे हैं जिसमें ये सारी चीजें पढ़ना जरूरी है बिकॉज इस बार इन्होंने क्वेश्चन कहीं और से दिया है, दे आस्क्ड फ्रॉम द बायोग्राफी ऑफ स्विफ्ट, हो सकता है अगली बार वो जो क्वेश्चन है वो बैटल ऑफ द बुक से आए एंड उसमें से वो पूछ ले कि इसकी इस राइटर की बात हुई थी या नहीं हुई थी, तो आपको पता होना जरूरी है। ओके, कौन जीता कौन हारा उसकी बात है एंड अगेन इंपॉर्टेंट कोटेशन ये है।
Now we look at the last work, which is Modus Proposal. ओके सो मॉडर्स प्रपोजल की अगर बात करें तो इसका पूरा नाम इतना बड़ा है जिसको शॉर्ट में मॉडर्स प्रपोजल बोला जाता है. क्रिटिसिज्म, किन किन को क्रिटिसाइज किया इस वर्क में, देन सोल्यूशन क्या दिया है, क्योंकि इन्होंने काफी सारे गवर्नमेंट की पॉलिसीज को क्रिटिसाइज किया, उसके बाद इन्होंने बताया कि सोल्यूशन क्या क्या है. देन दे हैव टॉक्ड अबाउट कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, क्या होता है, प्रॉब्लम किस तरीके से सॉल्व करी जाए, और फिर इसमें हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट कोटेशन जो पूछी जाती है फ्रॉम दिस वर्क. ओके सो ये कुछ तरीका है जिससे आपको पता चलेगा कि जोनाथन स्विफ्ट जैसे राइटर्स को आपको किस तरीके से पढ़ना है. तो अब आप सोचिए, जॉन डन है, जॉन मिल्टन है, विलियम शेक्सपियर है, एंड ये जितने भी मेजर ब्रिटिश राइटर्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, बहुत सारे राइटर्स को आपको इतने ही डिटेल में पढ़ना है. ओके सो अगर हम बात करते हैं तो चौसर से अगर हम बात करें, थॉमस मोर को आपको इतनी डिटेल में पढ़ना है, क्रिस्टोफर मार्लो को आपको इतनी डिटेल में पढ़ना है, शेक्सपियर ऑफकोर्स, फ्रांसिस बेकन को पढ़ना है, देन मूविंग अहेड जॉर्ज चैपमैन छोटे राइटर है बट बेन जॉनसन को आपको पढ़ना है, जॉन डन को आपको पढ़ना है. सो आपको इस तरीके से जॉन मिल्टन को पढ़ना है, और इनमें से कई कई माइनर राइटर्स हैं, बट माइनर राइटर्स को भी आप स्किप नहीं कर सकते. आई एम गोइंग टू शो यू पीडीएफ्स कि माइनर राइटर्स को आपको किस तरीके से पढ़ना है. सो हर एज में आपको कुछ मेजर राइटर्स मिलेंगे, जैसे जॉन मिल्टन, जॉन बनियन, ये मेजर है, बाकी माइनर है. आप जैसे जैसे नीचे पहुंचेंगे एनलाइटनमेंट एज में, सब मेजर हो जाएंगे. अलेक्जेंडर पोप, जॉनाथन स्विफ्ट, रिचर्ड स्टील, जोसेफ एडिसन, सैमुअल जॉनसन, सब मेजर है. डैनियल डेफो मेजर है, सैमुअल रिचर्डसन मेजर है, थॉमस ग्रे, ओलिवर क्रॉमवेल, ओलिवर गोल्डस्मिथ सॉरी इज मेजर, देन विलियम वर्ड्सवर्थ, सैमुअल टेलर कोलरिज, रॉबर्ट साउदी, जेन ऑस्टिन, मैरी शेली, मूविंग अहेड टेनिसन, ब्राउनिंग, एलिजाबेथ ब्राउनिंग, रोजेट्टी, क्रिस्टीना रोजेट्टी, चार्ल्स डिकन्स, थाकरे, जॉर्ज एलियट. स्टार्टिंग के आपको सब मेजर मिलेंगे, और फिर धीरे धीरे हमने माइनर लिए. थॉमस हार्डी, एलिजाबेथ गैस्किल, ये सब मेजर राइटर्स हैं. इनको इस तरीके से पढ़ना है जैसे अभी मैंने आपको जॉनाथन स्विफ्ट के बारे में बताया है. ओके सो नाउ दैट आई हैव गिवन अ वेरी वेरी डिटेल लेक्चर, लेट मी सी इन द कमेंट्स इफ यू गाइज आर फॉलोइंग मी, और इफ यू वांट गाइज वांट मी टू स्लो डाउन. ओके आई एम मूविंग वेरी वेरी फास्ट बिकॉज मुझे काफी सारे क्वेश्चंस डिस्कस करने हैं आपके साथ. बट प्लीज लेट मी नो अगर आपको कुछ भी ऐसा है. ओके कुछ भी आपको डाउट है सो आप मुझसे पूछ सकते हैं इन द कमेंट्स, और शुड आई मूव अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नियति इज आस्किंग कैन आई डाउनलोड द पीडीएफ एंड सब्सक्रिप्शन एंड यूज पीडीएफ फॉर आफ्टर एंड इफ 6 months सब्सक्रिप्शन. सो आप डाउनलोड तो कर सकते हैं बट 6 months के बाद आपके पास नहीं रहेंगे. आप चाहें तो इन पीडीएफ से आप अपने हैंड रिटन नोट्स भी बना सकते हैं. ओके तारुषी सेइंग वी कैन गो अहेड सो लेट्स मूव फॉरवर्ड. नेक्स्ट क्वेश्चन, डायरेक्ट मेथड. नाउ डायरेक्ट मेथड इज फ्रॉम लैंग्वेज एंड पेडागोजी. सो लैंग्वेज एंड पेडागोजी की अगर हम बात करें तो ये टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं. दोज ऑफ यू आर प्रिपेयरिंग ऑन योर ओन, प्लीज इस सेक्शन को आप मेरे वेबसाइट से जाके देखिएगा, और इसमें जितने भी टाइटल्स लिखे हुए इनको आपको ढंग से पढ़ना है. ये टीचिंग मेथडोलॉजीज है, इसमें से डायरेक्ट मेथड से इस बार क्वेश्चन आया था. किसी साल टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स से आता है, किसी साल स्पिरिट सिचुएशनल अप्रोच से आता है. ओके सो ये सारे आपको पता होने जरूरी है. माइनर टॉपिक्स भी अगर आपको पता है ना, कई बार स्टूडेंट्स बोलते हैं मैम हम लैंग्वेज एंड पेडागोजी छोड़ देते हैं, 2-3 क्वेश्चन ही तो आ रहे हैं. बट अंडरस्टैंड गाइज, अगर आप 2 मार्क्स से रह रहे हैं यूजीसी नेट क्लियर करने में, सो दिस क्वेश्चन कुड हैव टेकन यू आफ्टर द कट ऑफ यू नो लाइन. अभी आप कट ऑफ लाइन के इस तरफ है, अगर आपने सिर्फ ये एक क्वेश्चन सही कर लिया होता तो आप कट ऑफ लाइन के उस तरफ होते. सो एक एक मार्क्स की मारा मारी है यहाँ पे, इसलिए यू कैन नॉट स्किप एनीथिंग. दोज आर अ पार्ट ऑफ माई ऑनलाइन कोर्स, आप प्लीज इस वीडियो को ध्यान से देखिए. जो जो टॉपिक्स मैंने कवर करे हैं वो सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, इसलिए कवर करें. कोर्स लेंदी है बट वी कैन नॉट डू एनीथिंग अबाउट इट. इफ यू वॉन्ट टू क्लियर यूजीसी नेट, आपको इतना ही डेप्थ में पढ़ना जरूरी है. मूविंग अहेड, Who among the following has written Lear, a play? Now, Shakespeare का King Lear. ये question बार बार net में आता है. Edward Bond, अगर आप search करेंगे past year papers में, I think कम से कम 10-12 बार ये writer और यही text repeat हो चुका है. And इसको हम पढ़ाते हैं British literature में postmodern age का ये writer है. One important thing guys, आप कोई भी books से पढ़ें, postmodern age mostly, एस्केप कर दिया जाता है बाय मोस्ट ऑफ द बुक्स. राउटलेज हो, चाहे विलियम जे लॉन्ग हो,
वो लोग मॉडर्न एज पे खत्म कर देते हैं, उनका हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर पोस्ट मॉडर्न तक जाता नहीं है. सो पोस्ट मॉडर्न एज के जितने राइटर्स है, देर आर 50 राइटर्स जो हम पढ़ा रहे हैं 1950 से 2000 के बीच के, इसमें से ही एक राइटर है एडवर्ड बॉन्ड जो ड्रामेटिस्ट है जिसको हम पढ़ा रहे हैं. तो ये जो 50 राइटर्स की लिस्ट है ना, ये लिस्ट आप जरूर मेरी वेबसाइट से चेक करिएगा और इन पे अलग अलग नोट्स बनाइएगा. जिस तरीके से मैंने अभी आपको पीडीएफ के नोट्स बनाए बताए हैं, वैसे ही अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो आपके नोट्स होने चाहिए. अगर उतना प्रिसाइजली और उतने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप नोट्स बना पा रहे हैं, ओनली देन देर इज अ वेरी गुड चांस कि आप एक बार में नेट क्लियर करेंगे. ओके, सो मोस्ट ऑफ द ब्रिटिश लिटरेचर बुक्स एंड विद मॉडर्न पीरियड. सो अगर आप मॉडर्न पीरियड के बाद में नहीं पढ़ रहे हो तो आप इस टाइप के क्वेश्चंस को गलत कर दोगे. ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है. हम लोग जब एडवर्ड बॉन की बात करते हैं तो हम लियर के ऊपर सबसे पहले बात करते हैं कि किंग लियर का इन्होंने एक अडेप्टेशन लिखा है. सो ये पता होना बहुत जरूरी है. ओके, मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन विच इज दिस. नाउ रोज थिएटर के ऊपर बात करी गई है. देखिए फ्रेंड्स, मैं हमेशा आपको बोलती हूँ कि कभी भी किसी भी एज का हिस्टोरिक इवेंट्स को मिस आउट मत करिए. आप जब भी पढ़ते हैं, अगर मैं आपको स्टार्टिंग से दिखाऊं, सो इस क्रोनोलॉजी में आपको पढ़ना है. जब भी आप पढ़ रहे हैं तो हर लेक्चर, हर चैप्टर के स्टार्टिंग का फर्स्ट लेक्चर इज अबाउट द हिस्टोरिक बैकग्राउंड, थीम एंड स्टाइल ऑफ दैट एज. ओके, सिमिलरली एज ऑफ चौसर के एज में क्या हो रहा था, देन वी टॉक अबाउट एज ऑफ रिवाइवल में क्या इंपॉर्टेंट हिस्टोरिक इवेंट्स हुए, कल्चरल सेट ऑफ, मतलब कल्चरल रूल्स रेगुलेशंस क्या थे, किस तरह के कल्चर में क्या सिग्निफिकेंट चेंजेस आए, कौन से इंपॉर्टेंट लिटरेरी और हिस्टोरिक मूवमेंट्स हुए हैं. सो वहीं पे हम बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज की, विच इज हिस्ट्री एंड बैकग्राउंड ऑफ इंग्लिश थिएटर. ओके, ये बात करना बहुत जरूरी है, बिकॉज इस बार ये जो क्वेश्चन था दिस डायरेक्टली केम फ्रॉम एलिजाबेथन थिएटर. आई विल ऑल्सो शो यू द पीडीएफ ऑफ एलिजाबेथन थिएटर सो दैट यू गाइज नो. बिगिनिंग ऑफ ड्रामा की हमने बात करी है, जिसके अंदर वी टॉक अबाउट ड्रामा क्या है, ग्रीक थिएटर में ड्रामा स्टार्ट हुआ, फिर मिडिल एजेस आई, फिर मिस्ट्री प्लेज लिखे गए, फिर मिरेकल प्लेज की बात आई, उनमें भी फर्स्ट मिरेकल प्ले कौन सा है, मोरालिटी प्लेज की बात आई, देन उसके बाद में हम बात करते हैं रेनेसा थिएटर की, जहां से ये क्वेश्चन आए कि बर्थ रीबर्थ हुआ, इसमें किसने थिएटर बनाया है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट थिएटर थे. इस बार अगर आप क्वेश्चन देखेंगे, सो द क्वेश्चन केम फ्रॉम रोज थिएटर. ये रोज थिएटर की हम यहाँ पे बात करते हैं. ये एक थिएटर का नाम है, द थिएटर इज द नेम ऑफ अ थिएटर, कर्टेन का एक है. यहीं से मुझे बात याद आ रही है कि मैंने एक बहुत ही अच्छा वीडियो व्लॉग शूट किया था लंदन में ऑन ग्लोब थिएटर. प्लीज जिन्होंने भी नहीं देखा है, ये लाइव खत्म होने के बाद में टुडे ओनली वॉच दैट वीडियो, आपको पता चलेगा कितना ब्यूटिफुल हिस्ट्री है ग्लोब थिएटर का. ये रहा रोज थिएटर जिसके अभी क्वेश्चन आया है. देन ये है ग्लोब थिएटर, जहां जिससे काफी बार क्वेश्चन आता है. इसके अलावा स्वान, होप, ये थिएटर आपको पता होने जरूरी है. सो इस तरीके से आपको हिस्टोरिक बैकग्राउंड को मिस आउट नहीं करना है. कोई भी एज को आप पढ़े उसका हिस्टोरिक डिटेल्स जरूर पढ़िएगा. ओके, देन वी कम ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन विच इज क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ऑफ थॉमस हार्डी के पोएट्री. नाउ अगेन, मैंने अभी आपको बताया था जस्ट लाइक फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा था डीएच लॉरेंस में. नाउ डीएच लॉरेंस मैंने यहाँ मेंशन भी किया है. डीएच लॉरेंस में मैंने आपको एक चीज बताई थी कि डीएच लॉरेंस को एज अ ऑथर पढ़ा जाता है, बट एज अ नॉवलिस्ट पढ़ा जाता है, बट एज अ पोएट नहीं पढ़ा जाता. उनकी एक पोएम से इस बार क्वेश्चन आया. सिमिलरली थॉमस हार्डी को भी एज अ नॉवलिस्ट हम पढ़ते हैं. ओके, बट वी डोंट रीड हिम एज, उनकी पोइट्री नहीं पढ़ते हैं. पोइट्री भी इंपॉर्टेंट है. कोई भी मेजर राइटर है उसके सिर्फ नॉवेल्स को मत पढ़िए, उसने अक्रॉस द जॉनरास जो जो काम करा है उन सबको पढ़िए. सिमिलरली हियर आई एम सेइंग थॉमस हार्डी की अगर हम बात कर रहे हैं, सो इनके ये पोइट्रीज हैं जो आपको नाम पता होने चाहिए. ओके, सो दीज आर माइनर वर्क्स ऑफ थॉमस हार्डी, दीज आर नॉट द मेजर वर्क. मेजर वर्क ऑफकोर्स इज टेस्ट ऑफ द डर्बिविले, उसको तो आपको डिटेल में पढ़ना ही है, बट माइनर वर्क्स को भी पढ़ना है. जैसे मैंने आपको जॉनथन स्विफ्ट की पीडीएफ दिखाई थी माइनर वर्क्स की, उसी तरीके से आपको थॉमस हार्डी के भी माइनर वर्क्स के टाइटल्स और इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स पता होने जरूरी है. ओके, अगेन एमएलए हैंडबुक से ये क्वेश्चन है. ये मॉड्यूल नंबर 13 में हम कवर करते हैं. मॉड्यूल 13 में आप अगर जाएंगे, सो 13 के अंदर हम बात करते हैं फॉर्मेट ऑफ थीसिस राइटिंग. ओके, यहाँ पे हम बात करते हैं एमएलए हैंडबुक की, कि किस तरह से एमएलए हैंडबुक के हिसाब से आपको सारी चीजें लिखना चाहिए. ओके, वहां से ये क्वेश्चन आया है. ओके, मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन विच इज दिस. नाउ रिचर्ड होगर्ट एंड स्टुअर्ट हॉल, अगेन लिटरेरी थियरी, न्यू हिस्टोरिसिज्म हमने देखा था. स्टुअर्ट हॉल, इफ यू वॉन्ट आई कैन शो यू अगेन लिटरेरी थियरी में अगर आप जाएंगे. सो ये सारे थियरीज है, न्यू क्रिटिसिज्म, फॉर्मलिज्म, स्ट्रक्चरलिज्म, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म,
postmodernism, psychoanalytical criticism, archetypal criticism, reader's response theory, feminism, Marxism, new historicism. यहाँ पे स्टुअर्ट हॉल से क्वेश्चन आया है. क्यूअर थ्योरी, इको क्रिटिसिज्म, पोस्ट कॉलोनियल क्रिटिसिज्म, ये सारे क्रिटिसिज्म इंपॉर्टेंट है. ये सारी थ्योरीज है बेसिकली, इनको क्रिटिसिज्म भी बोला जाता है. ये सारी थ्योरीज इक्वली इंपॉर्टेंट है. इस बार आप देखिए, अभी हमने स्ट्रक्चरलिज्म से देखा था, मार्क्सिज्म से देखा था, साइको एनालिटिकल क्रिटिसिज्म से देखा था नोआम चॉम्स्की का. अब इन्होंने इस बार न्यू हिस्टोरिसिज्म से क्वेश्चन पूछा है. सो आप किसी को भी स्किप नहीं कर सकते हैं. मोस्टली स्टूडेंट्स क्या करते हैं, जो खुद प्रिपेयर कर रहे हैं, वो लोग मेन थ्योरीज पढ़ लेते हैं. मार्क्सिज्म पढ़ लिया, स्ट्रक्चरलिज्म पढ़ लिया, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म पढ़ लिया और पोस्ट कॉलोनियलिज्म पढ़ लिया. न्यू हिस्टोरिसिज्म से कहाँ क्वेश्चन आता है, छोड़ दिया. ये इतना सिंपल क्वेश्चन था, आप आराम से आंसर कर पाते अगर आपने न्यू हिस्टोरिसिज्म के वो चार लेक्चर्स जो मैंने दिए थे अगर वो आपने सुन लिए होते तो. नाउ मूविंग अहेड, दिस इज फ्रॉम इंडियन लिटरेचर. फाइनली इंडियन ड्रामेटिस्ट के अंदर हम इन्हें पढ़ते हैं. इंडियन ड्रामेटिस्ट में चार ड्रामेटिस्ट है जो मैं आपको बोलती हूँ. ये नॉवलिस्ट हैं सारे, ये पोएट्स हैं, ये इंडियन एस्थेटिक्स जो अभी नया ऐड हुआ था सिलेबस में वो है. ड्रामेटिस्ट में ये चार ड्रामेटिस्ट है जिनमें से एक से 100% हर बार क्वेश्चन आता है. इस बार इन्होंने क्वेश्चन दिया है गिरीश कर्नाड से. पिछली बार क्वेश्चन था विजय तेंदुलकर से. सिमिलरली आप बादल सरकार देखिए, गिरीश कर्नाड, महेश दत्तानी, इनमें से एक से क्वेश्चन आता ही आता है. ओके, नाउ अगेन इसमें जो इन्होंने इन्फ्लुएंस की बात करी है, आपको अगेन, आप जब गिरीश कर्नाड को पढ़ रहे हैं तो सिर्फ गिरीश कर्नाड के मेजर वर्क्स नहीं पढ़ने हैं, आपको गिरीश कर्नाड की बायोग्राफी पढ़नी है. क्या राइटिंग स्टाइल था, कौन से थीम्स को वो पढ़ाते थे, अगर ये आपको पता होगा तो आप आराम से ये क्वेश्चन को आंसर कर सकते थे. राइट, सो बायोग्राफी पढ़ते वक्त बहुत ध्यान से पढ़ने की जरूरत है. जैसे अभी मैंने आपको बताया जोनाथन स्विफ्ट की भी बायोग्राफी चाहिए था. आई एम नॉट शोइंग यू इन सभी के पीडीएफ्स बिकॉज बार बार टाइम वेस्ट होगा. वी आर ऑलमोस्ट अबाउट टू रीच 1 आवर ऑफ द सेशन, सो आई वॉन्ट टू कीप इट शॉर्ट. ओके, नाउ मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. अब थोड़ा सा जल्दी चलेंगे अपने. स्पेंसर के शेफर्ड्स कैलेंडर से क्वेश्चन आया है कि ये किसको डेडिकेट किया गया था. सो अगेन स्पेंसर इंपॉर्टेंट राइटर, डायरेक्टली पढ़ना है. सैमुअल टेलर कोलरिज से क्वेश्चन है. देन मूविंग अहेड, लुइस मैकनीस से क्वेश्चन है. काफी लोग बोलते हैं लुइस मैकनीस तो एक बहुत ही आउट ऑफ कोर्स सिलेबस से है. नहीं है बिल्कुल भी. लुइस मैकनीस, आपने अगर ऑर्डन ग्रुप पढ़ा होता, लिटरी मूवमेंट्स करके एक सेक्शन है जिसमें 50 लेक्चर्स है, जो मैं स्टूडेंट्स को बोलती हूँ जरूर पढ़ के जाइए. इसमें हर एज के जो इंपॉर्टेंट लिटरी मूवमेंट्स हुए थे उनकी बात करी गई है, जिसमें मॉडर्न एज में ऑर्डन ग्रुप है. सो ऑर्डन ग्रुप अगर आपने पढ़ा होता तो आपको लुइस मैकनीस का नाम पता होता और उनके मेन वर्क्स के नाम पता होते. दिस वुड हैव बीन अ वेरी इजी क्वेश्चन फॉर दोज हु वुड हैव गॉन थ्रू दीज लेक्चर्स और फॉर दोज हु हैव डन सेल्फ प्रिपरेशन और उसमें उन्होंने इन राइट इन मूवमेंट्स को पढ़ा है. बट जिन्होंने नहीं पढ़ा उनके लिए काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन था. ओके, अगेन मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वर्क, यूरोपियन लिटरेचर से ये दोनों वर्क्स. अगर आप देखें, अर्थर मिलर इज फ्रॉम अमेरिकन, विलियम शेक्सपियर वी ऑल नो, लुइस पिरांडिलो इज फ्रॉम यूरोपियन लिटरेचर, इटालियन लिटरेचर के अंदर ये आते हैं. विजय तेंदुलकर इज फ्रॉम इंडियन लिटरेचर. ओके, ये दोनों इनके करेक्ट आंसर्स थे. सो अगेन, अगर आपने ये राइटर्स को पढ़ा है, जो मैं हमेशा बोलती हूँ मॉड्यूल 4 यूरोपियन लिटरेचर में जो मैंने लिस्ट बताई है, वो सारे राइटर्स को आपको पढ़ना है. ओके, और किस तरीके से पढ़ना है उसके लिए आई एम शोइंग यू पीडीएफ, सो दैट एनीबडी हु थिंक्स दैट द पेपर वाज हार्ड शुड नो कि उनकी प्रेपरेशन में गड़बड़ थी, पेपर वाजंट हार्ड. मूविंग अहेड, ये पांच जो राइटर्स हैं, ये पांचों के पांचों अलग, यू नो, जो हम बोलेंगे ब्रिटिश लिटरेचर के अलावा के हैं. फिलिप रॉथ, शिर्ली जेम्सन, हेनरी जेम्स, रस्किन बॉन्ड. And I don't know about this. We have not covered this in the course. So I'll just strike this out. ये जो राइटर है ये मुझे भी नहीं पता है, बट ये बाकी चार हमें पता है. और आपके लिए इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने अमेरिकन लिटरेचर एंड इंडियन लिटरेचर को पढ़ाओ, विच इज मॉड्यूल नंबर 2 एंड मॉड्यूल नंबर 5. सो इनमें जो भी राइटर्स हैं उन्हीं के सिर्फ वो दिए हैं प्लेस जहाँ पे वो रहते थे, रेसाइड करते थे वाइल राइटिंग. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अमेरिकन पोस्ट कॉलोनियल यूरोपियन लिटरेचर को भी पढ़े, यू कैन नॉट जस्ट स्टिक टू द ब्रिटिश लिटरेचर. मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, नाउ दिस इज अ क्वेश्चन जहाँ पे इन्होंने बात करी है डी एच लॉरेंस की. सो अगेन, जैसे मैंने आपको बताया कि आप जब भी कोई भी वर्क को पढ़ रहे हैं, जैसे अभी हमने देखा था जोनाथन स्विफ्ट में कि किसने किसके बारे में क्या बोला, किस राइटर ने दूसरे राइटर के बारे में क्या कमेंट्री दी, किसने किसको प्रेज किया, किसको रिडिक्यूल किया, वो पता होना जरूरी है. सो डीएच लॉरेंस को जब हम लेक्चर में पढ़ते हैं तब हम इन चीजों का बात करते हैं कि फिलिप लार्किन ने उनके बारे में क्या बोला. फिलिप लार्किन जो राइटर है, दोज ऑफ यू डोंट नो, ये आपको चैप्टर नंबर 12 पोस्ट मॉडर्न एज के पोएट्स के सेक्शन में मिलेगा. आई विल जस्ट सर्च दिस क्विकली एंड शो इट टू यू.
सो लार्किन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पोस्ट मॉडर्न पोएट जो आपको पढ़ना जरूरी है, पोस्ट मॉडर्न एज के अंदर ये आपको मिलेंगे. ओके, अगेन एरिस्टोटल का पोएटिक्स के बारे में बात हुई है, मैंने बताया है क्रिटिसिज्म के अंदर आपको ये राइटर्स पढ़ने हैं. ये एक राइटर है जो अगेन जहां से आया है वी आर नॉट श्योर अबाउट इट, सो दिस इज नॉट अ पार्ट ऑफ द कोर्स. देन बात करते हैं क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस ऑफ जॉन मिल्टन के वर्क. अगेन आई वॉन्ट टू शो कि क्यों इंपॉर्टेंट है. देखिए, लिसिडस एंड पैराडाइज लॉस्ट ये दो वर्क्स ऐसे हैं, दिस इज अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, ये किसी को भी जिसने जॉन मिल्टन ढंग से पढ़ा है उसको पता होने चाहिए. आप लोग क्या करते हैं, लिसिडस एंड पैराडाइज लॉस्ट को तो बहुत ध्यान से पढ़ लेते हैं, बाकी वर्क्स आप मिल्टन के भूल जाते हैं. सो माइनर वर्क्स पढ़ने बहुत जरूरी है एंड क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में पढ़ने बहुत जरूरी है. सिर्फ पैराडाइज लॉस्ट को पढ़ के आप क्लियर नहीं कर सकते. जॉन मिल्टन पे आप देखिए, ये चार पीडीएफ्स हैं, चार लेक्चर्स हम लोग देते हैं जिनके ये हैंडआउट्स है बेसिकली. सो जॉन मिल्टन को जब आप पढ़ेंगे तो आपको इनकी बायोग्राफी पूरे ढंग से पढ़नी है, सारी चीजें आ रही है इसके अंदर कि इन्होंने क्या बात बोली है, किससे ये गैलीलियो गैलीली से फ्लोरेंस में मिले हैं, इनकी फर्स्ट फेल मैरिज किसके साथ हुई थी, फिर इन्होंने की आईसाइट कैसे रिस्टोर हुई, सेकेंड मैरिज किसके साथ हुई, थर्ड किसके साथ हुई, इनके किन किन राइटर्स का इन्फ्लुएंस इन पे रहा है. एंड देन ये चीज मैं आपको बात करी थी, जॉन मिल्टन के बारे में किसने क्या बोला है वो सब आपको पता होना जरूरी है. जैसे अभी हमने ऊपर एक क्वेश्चन देखा था डीएच लॉरेंस के बारे में, फिलिप लार्किन ने क्या बोला. सो ये एक चीज आपको अपने नोट्स में जरूर ऐड करनी है, जो भी खुद से नोट्स बना रहे हैं कि किसने किसके बारे में क्या बोला है. टी एस एलियट ने इनके बारे में क्या बोला, इनकी कौन सी पोएट्री को या कौन से वर्क्स को प्रेस किया, किसको क्रिटिसाइज किया. मूविंग अहेड टू नेक्स्ट वर्क, ये देखिए ये सारे इनके माइनर वर्क्स है जिनके बारे में आपको कुछ कुछ डिटेल पता होनी जरूरी है. एंड इफ यू लुक एट द क्वेश्चन पेपर यू विल सी कि ये वर्क्स के बारे में बात हो रही है. लिसिडस पैराडाइज लॉस्ट तो मेजर वर्क है ही. देन अगर हम बात करते हैं इनका तो एरोपेजिटिका है, ऑन द मॉर्निंग ऑफ क्राइस्ट, नेटिविटी, ये सारे वर्क्स आपको पता होने जरूरी है. सो इन वर्क्स की समरीज क्या है, किस ये इन्होंने एक पैम्फलेट लिखा था डिवोर्स के ऊपर वो क्या है, एजुकेशन के ऊपर इन्होंने वर्क लिखा है. एरोपेजिटिका जिसमें इन्होंने बात करी है लाइसेंस के ऊपर की, प्रेस के बारे में बात करी है वो पता होना जरूरी है. देन टेन्योर ऑफ किंग्स एंड मैजिस्ट्रेट. एंड देन देयर इज दिस सैमसंग एग्नोस्टिक जिससे पेपर शिफ्ट वन में एक क्वेश्चन आया था. ओके, वो आपको पता होना जरूरी है. देन वेन वी कम ऑन टू द नेक्स्ट वर्क, मिल्टन की फेमस पोएम्स, इसमें आप देखेंगे वो सारी पोएम्स जिसकी अभी हम बात कर रहे थे. सो अगर मैं आपको दिखाऊं तो इन्होंने ऑन द मॉर्निंग ऑफ क्राइस्ट नेटिविटी की बात करी है, जो ये रहा. देन इन्होंने नेक्स्ट बात करी है ऑन शेक्सपियर, विच इज योर. एंड देन इन्होंने बात करी है लिसिडस एंड पैराडाइज रीगेंड. तो लिसिडस ये रहा एंड पैराडाइज रीगेंड हमने पैराडाइज लॉस्ट के साथ में उस लेक्चर में डिस्कस किया. सो आप देखिए कि इन सारे वर्क्स को मैंने क्रोनोलॉजिकली आपको बताया. इसी क्रोनोलॉजी में अगर आप याद कर लेते हैं तो आपके लिए क्वेश्चन बहुत इजी था. क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज है हमने सिर्फ वो बताई है कि ये याद होना चाहिए, बाकी हमें और भी सैमुअल जॉनसन ने इसे इस लिसिडस को क्रिटिसाइज किया है उसके बारे में बात करी है. ला एलेग्रो, ला इल पेंसरोसो, इन सब के बारे में बात करी. तो इस तरीके से आपको नोट्स बनाने हैं. द ओनली रीजन वाई आई एम शोइंग यू ऑल ऑफ दिस इज टू टेल यू कि आपको पहली बात तो पता होना चाहिए कौन से राइटर्स को पढ़ना है और फिर उन राइटर्स को किस तरीके से पढ़ना है. नाउ वन मोर थिंग, पैराडाइज लॉस्ट के ऊपर एक फ्री वीडियो हमने यूट्यूब पे डाल रखा है, विच इज अ पार्ट ऑफ आर ऑनलाइन कोर्स, जिसको हमने स्टूडेंट्स के लिए डाला है सो दैट दे कैन अंडरस्टैंड की कैसे नोट्स बनाने हैं. सो प्लीज वॉच दैट वीडियो. यू कैन जस्ट टाइप पैराडाइज लॉस्ट समरी बाय अर्पिता करवाई, यू विल गेट दैट वीडियो एंड यू कैन वॉच इट. उसका इस तरह का पीडीएफ हम आपको देते हैं जो वीडियो में बताया गया है, बस उसके बेसिक जो इम्पॉर्टेंट चीजें उसका हम एक माइंड मैप देते हैं सो दैट यू अंडरस्टैंड एंड यू नो द इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट नेम्स. फॉर एग्जाम्पल आर्कएंजल राफेल की बात हुई है, देन अबिदेल की बात हुई है. सो ये सब वर्क्स आपको पता होना चाहिए किस दिन क्या चीज बनी है एंड ये बुक वाइज है. ऑल द 12 बुक्स ऑफ पैराडाइज लॉस्ट इज यू नो कवर्ड इन हियर. ओके, नाउ वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट वर्क अगेन. सो दिस अगेन वॉज अ क्वेश्चन जो हमने नहीं दिया. सो हम लोग हमेशा ये बोलते हैं कि 10 से 15 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो जानबूझ के यूजीसी नेट डालता है टू ड्रॉप द कट ऑफ. सो ये क्वेश्चंस हम इसीलिए अपने कोर्स का पार्ट नहीं बनाते क्योंकि ये हर बार अलग अलग होते हैं. ऐसे तो मैं सब कुछ इंक्लूड करूं तो द कोर्स विल बी नेवर एंडिंग. आई वांट टू डिजाइन अ कोर्स जो 6 मंथ्स में स्टूडेंट्स कवर करे, जिसमें वी गिव यू 1200 वीडियोस कवरिंग एवरी थिंग दैट इज आस्क्ड अगेन एंड अगेन एंड. सो ऐसे 10 से 15 क्वेश्चन आपको जरूर पेपर में मिलेंगे, इवन इफ यू हैव डन, यू हैव प्रिपेयर्ड फ्रॉम आवर कोर्स, जो आप आंसर नहीं कर पाएंगे. एंड वो आज मैं एज अ टीचर भी आंसर नहीं कर पाऊंगी बिकॉज ये जानबूझ के कट ऑफ ड्रॉप करने के लिए बनाए जाते हैं. ओके,
नाउ मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. देखिए ये जो है ये बर्टोल्ड ब्रेच के उसका वर्क्स है, इनके प्लेज पूछे गए हैं. नाउ कई लोगों को पता ही नहीं है बर्टोल्ड ब्रेच कौन है. तो यूरोपियन लिटरेचर के अंदर चैप्टर 28 जर्मन लिटरेचर है जिसमें हम बर्टोल्ड ब्रेच पढ़ाते हैं. यू कैन चेक दैट आउट यूरोपियन लिटरेचर के अंदर. मैं हर के बारे में आपको बार बार जाके नहीं बताऊंगी बिकॉज आई वॉन्ट कि आप लोग खुद भी सर्च करें. चैप्टर 28 में बर्टोल्ड ब्रेच आपको मिल जाएंगे. इनके ये सारे वर्क्स है जो आपको पता होने चाहिए, माइनर वर्क्स. बर्टोल्ड ब्रेच्ट मोस्टली जब हम बात करते हैं तो बर्टोल्ड ब्रेच्ट के मेजर वर्क को पढ़ाने की बात होती है. अगर आप नेट पे भी सर्च करेंगे तो आपको दिखेगा कि जो मैंने अभी आपको बताया है, मदर करेज एंड हर चिल्ड्रन, ये एक बहुत फेमस प्ले है, एंड थ्री पेरी ओपेरा. लोग आपको सिर्फ यही बताएंगे, बट इनके माइनर वर्क से भी क्वेश्चन आते हैं. सो यू कैन नॉट स्किप यूरोपियन लिटरेचर, पहली बात. सेकेंडली यू कैन नॉट स्किप माइनर वर्क्स ऑफ इंपॉर्टेंट राइटर. बर्टोल्ड ब्रेच्ट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट राइटर, उनके माइनर वर्क्स आपको पता होने चाहिए. जस्ट डोंट रीड द समरी ऑफ मदर करेज एंड हर चिल्ड्रन एंड फील कि मैंने तो यूरोपियन लिटरेचर का कर लिया. नाउ अगेन ये जो पांचों राइटर है, बर्टोल्ड ब्रेच्ट इज गेटिंग रिपीटेड अगेन. ये पांचों राइटर्स यूरोपियन लिटरेचर से, ऑस्कर वाइल्ड नहीं, आई एम सो सॉरी, बट ऑल अदर आर, एंड यूगिन ओनील इज ऑल्सो अमेरिकन. बाकी तीन जो है वो यूरोपियन लिटरेचर के पार्ट है. नाउ मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट वर्क, जॉन ड्राइडन का एब्सोलम एंड एचिटोफेल से क्वेश्चन है. सो जस्ट लाइक हमने देखा, की पॉइंट्स पता होने जरूरी है. आपने हो सकता है जॉन ड्राइडन का जो मेन ऐसे है, जो क्रिटिसिज्म वाला जो ऐसे है जिसके लिए उन्हें जाना जाता है, वो पढ़ाओ. बट एब्सोलम एंड एचिटोफेल किसको डेडिकेट हुआ था ये पता होना बहुत जरूरी है. बट अगर आपको जॉन ड्राइडन को लोकेट करना है तो ब्रिटिश लिटरेचर में आप सर्च कर लीजिए, रेस्टोरेशन एज के अंदर आपको मिलेंगे. ओके ये सब डिटेल्स ऐसी है एब्सोलम एंड एचिटोफेल के बारे में, फर्स्ट अर्ल ऑफ शाफ्ट्सबरी, कि ये डिटेल्स आपको बुक्स में नहीं मिलेगी. तो आपको अलग से रिसर्च करना जरूरी है टू फाइंड आउट यू नो द इम्पॉर्टेंट डिटेल्स लाइक दिस. वॉल्ट विटमैन अगेन आपको डायरेक्टली अमेरिकन लिटरेचर के अंदर ये मिल जाएंगे. वॉल्ट विटमैन वेरी वेरी फेमस. ये रहे वॉल्ट विटमैन, ही इज अंडर अमेरिकन राइटर्स ऑफ रोमांटिक एज. ओके देन मूविंग अहेड, डीएच लॉरेंस पे अगेन क्वेश्चन आया है. लेडी चैटरलीज लवर, वेरी इंपॉर्टेंट टेक्स्ट जिसे बर्न कर दिया गया था, उसी के ऊपर क्वेश्चन है. रोलन बाथ अगेन हमने देखा था, रोलन बाथ इज फ्रॉम लिटरेरी क्रिटिसिज्म, इनके एक वर्क से क्वेश्चन है. देन कमिंग ऑन टू रेमंड विलियम, अगेन ये राइटर्स आप सर्च करिएगा, लिटरेरी थ्योरी के पार्ट से ये सारे, मॉड्यूल नंबर 7 लिटरेरी थ्योरी में. आई जस्ट क्विकली सर्च एंड टेल यू रोलन बाथ, एंड रोलन बाथ ये रहे, ही इज इन स्ट्रक्चरलिज्म. एंड देन वी हैव रेमंड विलियम्स. रेमंड विलियम्स इज अंडर न्यू क्रिटिसिज्म. ओके सो ये पढ़ना बहुत जरूरी है. कमला दास, वेरी इंपॉर्टेंट इंडियन पोएट, मॉड्यूल नंबर 5 में आपको मिल जाएंगे. एडमंड बर्क का क्वेश्चन आया है. नाउ ये ऐसा ही एक क्वेश्चन आपके शिफ्ट 1 में आया था. आई विल जस्ट ओपन शिफ्ट 1 एंड शो यू वेरी क्विकली. शिफ्ट 1 में कल मैंने आपको बताया था कि क्वेश्चन नंबर 8 आया है, हु प्रपोज द आइडिया ऑफ टैब्यूला रासा. जॉन लॉक पे क्वेश्चन आया था. एंड एक और इनका 51st क्वेश्चन आया था विच वॉज ऑन, जस्ट सेकेंड आई विल क्विकली टेक यू. एक जॉन लॉक पे क्वेश्चन है एंड एक क्वेश्चन इनका आया है ऑन विच वॉज द क्वेश्चन नंबर, आई जस्ट फॉरगॉट, 51 ये थॉमस हॉब्स पे क्वेश्चन है. ओके जॉन लॉक एंड थॉमस हॉब्स, एंड इसमें इन्होंने एडमंड बर्क पे क्वेश्चन दिया है. अब अगर किसी को भी ये राइटर्स नहीं पता, वो सोचेंगे तीनों आउट ऑफ द सिलेबस. दे आर नॉट आउट ऑफ द सिलेबस, दे आर फ्रॉम लिटरेरी क्रिटिसिज्म. लिटरेरी क्रिटिसिज्म में मोस्टली लोग ये सब पढ़ लेते हैं, सॉक्रेट्स, प्लेटो पढ़ लेते हैं, जॉन ड्राइडन, अलेक्जेंडर पोप पढ़ लेते हैं, विलियम वर्ड्सवर्थ, सैम्यूल टेलर कोलरिज, जॉर्ज एलियट, हेनरी जेम्स, ये पढ़ते हैं. वो ये थिंकर्स भूल जाते हैं जो एनलाइटनमेंट एज में पढ़ने जरूरी है. थॉमस हॉब्स, जॉन लॉक एंड एडमंड बर्क, तीनों थिंकर्स से क्वेश्चन आए. क्रिटिसिज्म से तीन क्वेश्चंस थे. अगर आपने ये स्टडी नहीं किया होता तो आप आंसर नहीं कर पाते. मेरे पास काफी सारे कल कमेंट्स आए स्टूडेंट्स के दैट मैम वी आर सो ग्रेटफुल कि आपने लास्ट के एक हफ्ते पहले हमें बोला कि क्रिटिसिज्म जरूर से पढ़ के जाना. हमने ये 25 लेक्चर्स जो आपको दिख रहे हैं ये वो पढ़ के गए थे अच्छे से, इनके पीडीएफ्स पढ़ के गए थे, एंड दे वर एबल टू आंसर बिकॉज ये डायरेक्ट क्वेश्चन है. इनके बुक्स के सिर्फ नाम पूछे, उनके अंदर का कुछ माइनर डिटेल भी नहीं पूछा, सिर्फ नाम पूछे. सो ये तीन क्वेश्चन आप देखिए जो यहाँ से आए हैं. सो प्लीज डोंट मिस आउट ऑन दिस. थॉमस हॉब्स, जॉन लॉक, जियाम्बिथस का विको, एडमंड बर्क, एडवर्ड गिबन एंड एडम स्मिथ, इन सबसे क्वेश्चंस आते हैं. ये आपको किसी भी गाइड बुक्स में नहीं मिलेंगे, ये इंपॉर्टेंट है.
मूविंग अहेड टू नेक्स्ट डे, जॉन जॉनसन्स लिटरी क्लब की बात हुई है कि उसके पार्ट में कौन है. सो नाउ अगेन आई टेल यू, लिटरी मूवमेंट्स इज नॉट द पार्ट ऑफ ऑफिशियल यूजीसी नेट सिलेबस, बट इन मूवमेंट से हर बार 3 से 4 क्वेश्चन आते हैं. इस बार इन्होंने यहां से पूछा है, एनलाइटनमेंट एज से पूछा है, एक क्वेश्चन इन्होंने आगे पूछा है, आई एम नॉट वेरी श्योर, एक ऑर्डन ग्रुप से पूछा ही था, लुइस मैकनीज का क्वेश्चन, एंड एक क्वेश्चन इन्होंने और पूछा है आगे, बीट जेनरेशन या कहीं से. मूवमेंट पोइट्स का क्वेश्चन पूछा है इन्होंने शिफ्ट 1 में, मूवमेंट पोइट से डायरेक्टली क्वेश्चन आया है. सो ये पढ़ने बहुत जरूरी है. फिलिप लार्किन, हमने अभी बात करी थी फिलिप लार्किन की, जब डीएच लॉरेंस के ऊपर हम बात कर रहे थे कि किसने किस राइटर ने डीएच लॉरेंस के बारे में कुछ कहा है, फिलिप लार्किन, जब मैंने आपको दिखाया था मॉडर्न एज में अंडर पोस्ट मॉडर्न एज के, मॉडर्न एज के अंदर हम पोइट्स में इन्हें पढ़ते हैं. देन मूविंग अहेड, फेमस डायरी राइटर्स, नाउ अगेन अ वेरी वेरी सिंपल वेरी इजी क्वेश्चन जो आपको आ जाना चाहिए था. सैमुअल पेप्स के ऊपर काफी बार क्वेश्चन आता है, आप सबको पता होगा ही वॉज अ वेरी फेमस डायरी राइटर. ओके, उसी के साथ में एक और डायरी राइटर थे जॉन एल्विन, जो हर साल हम आपको पढ़ाते हैं, एंड स्टूडेंट्स आर ऑलवेज लाइक कि मैम ये क्यों पढ़ा रहे हो, इससे तो कभी क्वेश्चन नहीं आता है, बट काफी बार क्वेश्चन आ जाता है. सो आप जब सर्च करेंगे जॉन एल्विन, सो आपको दिखेंगे इस पे क्वेश्चन, ये रहा रेस्टोरेशन के एज के अंदर लेसन नंबर 4, ठीक सैमुअल पेप्स के ऊपर हम जॉन एल्विन पढ़ाते हैं. जॉन एल्विन पे हम छोटी सी पीडीएफ देते हैं, 5 मिनट का लेक्चर हम देते हैं, जिसमें हम सिर्फ 2 चीजें बताते हैं कि ये इनकी बायोग्राफी है, ये इनका एक फेमस वर्क है जिसका नाम आपको पता होना चाहिए, ये ट्रीज पे इन्होंने लिखा था, एंड इनकी डायरी थी जो इस पीरियड में इन्होंने लिखी है. और इस बार आप देखिए डायरेक्टली इसी से क्वेश्चन आया है कि इनमें से कौन से फेमस डायरी राइटर है, और इसमें कहीं पे भी सैमुअल पेप्स का नाम नहीं है. तो अगर आपको ने इतना सा लेक्चर पढ़ लिया होता तो आपके लिए ये एक केक वॉक होता टू आंसर दिस क्वेश्चन. तो आप देखिए कि मुश्किल नहीं है पेपर, पेपर इजी ही है, आपने अगर ये राइटर स्किप कर दिए इसलिए आपको पेपर डिफिकल्ट लग रहा होगा. अगेन आई एम कमिंग बैक टू द कमेंट सेक्शन, एक बार जस्ट वांटेड टू नो फ्रॉम यू गाइज दैट इफ यू आर फॉलोइंग द लेक्चर, द discussion that I am just sharing with you, I just want a few students to answer whether I should move ahead, and everything that I've explained so far was clear to all of you. Let me just wait for a few seconds for you guys to answer. Okay, so meanwhile you guys are posting your answer, let me move ahead and talk about Stuart Hall. अभी हमने देखा है cultural studies के अंदर Stuart Hall के बारे में. So great, Mayur says yes, move ahead, perfect. Okay, so 63 again Stuart Hall, I'm not going to go into detail. Now one very very important thing that I want to tell you, John Elwin के बारे में अभी हमने देखा कि he was a minor writer जो आपने miss out किया. Another question from British के minor writer से is by Richard Lovelace. हम लोग John Donne को पढ़ लेते हैं, George Herbert को पढ़ लेते हैं, but हम काफी सारे छोटे writers को भूल जाते हैं. Richard Lovelace is one such writer. I'll just show you very quickly. Lovelace, ये रहा Richard Lovelace, जिस category में आप Henry Vaughan, George Herbert, John Donne को पढ़ रहे हैं वहीं पे ये है. कवेलियर पोएट्स इन्हें बोला जाता था, जेकोबियन एंड कैरलिन एज के अंदर हम आपको इसे पढ़ाते हैं रिचर्ड लवलेस को. वेरी माइनर राइटर जिसमें एक बहुत ही छोटा पीडीएफ है, मैं आपको अगर दिखाऊंगी कितना सा हम पढ़ाते हैं, बायोग्राफी, 2 वर्क्स के नाम, और आप देखिए पेपर में डायरेक्टली डायरेक्टली ये वर्क आया है ल्यूकास्टा पोस्ट्यूम पोएम्स, एंड ये रहा ल्यूकास्टा जो हम पढ़ाते हैं. दिस इज अ वेरी स्मॉल बायोग्राफी दैट वी टेल, प्रिजन से उन्होंने एक पोएम लिखी थी जिसके बारे में हम बात करते हैं, एंड देन ल्यूकास्टा के बारे में लिखी थी जो उन्होंने अपनी वाइफ को लिखी थी जब वो यू नो प्रिजन में चले गए थे, तब उसकी इंपॉर्टेंट लाइन्स. और ये अगर आपने ये एक लेक्चर इतना सा, दिस इज अ 5-7 मिनट्स लेक्चर जो हम आपने वीडियो लेक्चर दिया है वो अगर आपने पढ़ा होता, दिस वुड हैव बीन अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन फॉर यू. सो सी गाइस, द पेपर इज इन डिफिकल्ट, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग अगेन एंड अगेन. आप देखिए ये राइटर्स हैं जिनसे हर बार क्वेश्चन आ रहा है. दिस सिलेबस दैट वी मेड इन 2018, उसके बाद हमने इसे अपडेट किया है हर बार, एंड यही सिलेबस चला आ रहा है हर साल, इन्हीं में से क्वेश्चन आ रहे हैं. सो हाउ कैन वी से कि पेपर डिफिकल्ट था?
study of minor writers are very important. These questions are very easy for students who know just some key points about these writers. So major writers to padhna hi hai, minor writers bhi padhna hai. Maine abhi aapko dono tarah ki PDF dikhai hai, John Enwill and Richard Lovelace ki dikhai hai, jisme aapko bas thoda thoda sa padhna hai. These are minor writers. And maine aapko Jonathan Swift ki dikhai hai PDF. एंड मैंने आपको मिल्टन की दिखाई है जो मेजर राइटर्स है जिनको आपको किस तरीके से पढ़ना है. सो मेजर राइटर्स के माइनर वर्क से भी क्वेश्चंस आते हैं एंड मेजर वर्क से भी आते हैं. और जो माइनर राइटर्स है जैसे रिचर्ड लवलेस माइनर राइटर है, इसके मेजर वर्क से क्वेश्चन आते हैं. तो इसके मेजर वर्क आपको नॉर्मल पता होना जरूरी है. ओके नाउ वी मूव अहेड. बहुत क्विकली चलेंगे अपने. ये देखिए चारों राइटर्स जो हैं इनके माइनर वर्क से क्वेश्चन आए हैं. चार्ल्स लैम, विलियम हैजलेट, फॉर फेमस राइटर्स हैं, इनके माइनर वर्क से क्वेश्चन आए हैं. नोवम ऑर्गनम, ये देखिए इसका बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज है जो मैं आपको बताना चाहूंगी. दिस इज रिटन बाय फ्रांसिस बेकन. नाउ फ्रांसिस बेकन के लोग ऐसे पढ़ते हैं. ओके फ्रांसिस बेकन के हम बायोग्राफी में आपको सिर्फ इतना सा बताते हैं, आपको इतना सा ही पढ़ना जरूरी है. उनके एसेज इंपॉर्टेंट है, एसेज हम बताते हैं. बट फ्रांसिस बेकन के हम माइनर वर्क्स भी पढ़ाते हैं. ये जो चार है ये इनके माइनर वर्क्स है. सो हम जब बात करते हैं तो ये छह पार्ट्स में डिवाइडेड है. एंड नोवम जिसपे इस बार क्वेश्चन था, नोवम ऑर्गेनम, यहाँ आप देखेंगे कि यहाँ पे नोवम ऑर्गेनम न्यू मेथड इनका एक वर्क था जिसको लैटिन में ये बोला जाता था, ये यहाँ पे हमने बताया है. तो आप अगर एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग और ये सब पढ़ रहे हैं तो ये सारी चीजें पता होनी जरूरी है. न्यू अटलांटिस इनका एक वर्क है, वो पता होना जरूरी है. सो इस तरीके से फ्रांसिस बेकन के सिर्फ एसेज पढ़ के नहीं होगा, माइनर वर्क्स भी पढ़ना जरूरी है. और ये माइनर वर्क्स आपको बुक्स में नहीं मिलते हैं, इसलिए आपको अलग से सर्च करके प्रीवियस ईयर पेपर्स को रेफर करके पढ़ना जरूरी है. अगेन जॉन लिली, ये एक इंपॉर्टेंट राइटर है जो हम कवर करते हैं. Just a second. Yes. ये रहे जॉन ली, इज अ वेरी फेमस प्ले राइट ऑफ एलिजाबेथन पीरियड. इनके ऊपर एक क्वेश्चन आया है. ये जो क्वेश्चन है ये हमने कवर नहीं किया था. ए के रामानुजन हम पढ़ाते हैं, बाकी पुरुषोत्तम लाल हम पढ़ाते हैं, बट ये दोनों नहीं पढ़ाते. इससे क्वेश्चन आया था. सो अगेन मैं आपको साथ साथ वो भी रेड में हाईलाइट कर रही हूँ जो हमने नहीं पढ़ाया, बिकॉज हम ये आपको बता रहे हैं कि 10 से 15 क्वेश्चन हर साल पेपर में आपको ऐसे मिलेंगे जो जानबूझ के लोग कट ऑफ ड्रॉप करने के लिए डालते हैं, और वो हर बार अलग अलग होते हैं. सो वी कैनॉट कीप इंक्लूडिंग ऑल ऑफ देम. ये देखिए डेविड ह्यूम, एडवर्ड गिबन, विलियम गॉल्डविन, टोबियास स्मॉलेट, ये चारों राइटर्स के वर्क्स के नाम पूछे गए हैं. चारों ब्रिटिश राइटर्स हैं. इनमें से दो हम क्रिटिसिज्म के अंदर पढ़ाते हैं जब हम एनलाइटनमेंट क्रिटिक्स की बात करते हैं. सो क्रिटिसिज्म में अगर आप यहाँ पे देखेंगे, सो डेविड ह्यूम एंड गिबन, एडवर्ड गिबन हम यहाँ पढ़ा रहे हैं. एंड ब्रिटिश लिटरेचर में अगर आप जाएंगे तो आप देखेंगे विलियम गॉल्डविन एंड टोबियास स्मॉलेट. So Godwin, we all know, very much connected to Mary Godwin, who later was married to a famous writer. I would want you guys to tell me the name of that writer, jinse William Godwin ki beti ki shaadi hui thi. Okay, so I am just looking for the reply. आप लोग बताइए विलियम गॉडविन की डॉटर की मैरिज किस फेमस राइटर से हुई थी. तब तक आई विल सर्च द अदर राइटर हु इज डेविड, सॉरी टोबियास स्मॉलेट. टोबियास स्मॉलेट यहाँ है. एनलाइटनमेंट एज के अंदर आपको टोबियास स्मॉलेट मिल जाएंगे अंडर नॉवलिस्ट सेक्शन. सो सी ये राइटर भी यहाँ पे अवेलेबल है. चारों ब्रिटिश लिटरेचर के राइटर्स हैं. देन प्लेटो एरिस्टोटल की बात हुई, आई एम स्किपिंग द क्वेश्चन. फिर फटाफट नीचे चलते हैं. करेक्टली मैच, पांचों बहुत ही फेमस राइटर्स हैं, उनके एक एक वर्क की बात हुई है. और ये पांचों जो है इनमें से तीन वर्क्स माइनर वर्क है. थॉमस हार्डी के हम बाकी वर्क्स पढ़ते हैं, रिटर्न ऑफ द नेटिव नहीं पढ़ते हैं. सिमिलरली वर्जीनिया वुल्फ का मिसेस डालोवे इज अ वेरी वेरी फेमस वर्क. एंड हम बात करते हैं जॉर्ज एलियट ने नहीं लिखी है नॉर्दर्नगर एबे, दैट इज रिटन बाय जेन ऑस्टिन. शार्लेट ब्रॉन्टे का प्रोफेसर वर्क की बात हो रही है, विच इज अगेन अ माइनर वर्क बिकॉज हम मोस्टली पढ़ते हैं इनका जेन ऑस्टिन, सॉरी जेन आयर. इसीलिए इट इज इम्पॉर्टेंट कि आप मेजर राइटर्स, ये जो पांचों दिख रहे हैं, इनके माइनर वर्क्स भी आप पढ़ेंगे. मैंने आपको ऑलरेडी सैम्पल में दिखाया है जॉन मिल्टन के नोट्स एंड जॉनथन स्विफ्ट के नोट टू टेल यू कि कैसे आपको एग्जैक्टली पढ़ना है. ओके लेट मी सी अगर आप में से किसी ने भी आंसर दिया है. पीबी शेली, परफेक्ट. मैरी शेली वॉज द नेम ऑफ द डॉटर एंड पीबी शेली से उनकी शादी हुई है. ओके ग्रेट.
मूविंग अहेड टू द अमेरिकन पोएट रॉबर्ट लोवेल की बात हुई है. अब आपने अगर अमेरिकन लिटरेचर को ढंग से नहीं पढ़ा है तो आपको लगेगा कि ये राइटर भी आउट ऑफ सिलेबस था, ये नहीं था. इनसे हर बार क्वेश्चन आते हैं. रॉबर्ट लोवेल ये रहे सिल्विया प्लाथ के ठीक नीचे. हम पढ़ाते हैं अमेरिकन राइटर्स ऑफ पोस्ट मॉडर्न एज के अंदर. ओके, चार्ल्स डिकेंस पे क्वेश्चन है, आपको आना ही चाहिए. ओके, देन वी कम टू आर्थर मिलन. आर्थर मिलर अगेन अ फेमस अमेरिकन राइटर. मिलर की बात करें, आर्थर मिलर ये रहे अमेरिकन राइटर्स ऑफ मॉडर्न एज के अंदर. इनका क्वेश्चन आया है, इनके भी माइनर वर्क से क्वेश्चन आया. आर्थर मिलर के हम मेजर वर्क्स पढ़ते हैं. ओके, तो आप अगर आर्थर मिलर कभी पढ़ेंगे भी तो आप क्या करेंगे, आर्थर मिलर फेमस वर्क्स टाइप करेंगे एंड नोट्स बनाएंगे. उसमें आपको आ जाएगा ऑल माय सन्स, डेथ ऑफ अ सेल्समैन, क्रूसिबल एंड अ व्यू फ्रॉम ब्रिज. आप ये चारों की समरीज पढ़ के जाएंगे. क्वेश्चन देख लीजिए कहां से आए हैं. क्वेश्चन आए हैं उनके माइनर वर्क से. सो आर्थर मिलर इज अ मेजर अमेरिकन राइटर एंड दैट इज व्हाई नेट में उनके माइनर वर्क्स के टाइटल पूछे जाते हैं. ओके, देन स्टीफन गोसॉन. अगर आपने रेस्टोरेशन एज एंड एज ऑफ मिल्टन वो वाला पीरियड पढ़ा है तो आपको पता होगा काफी सारे राइटर्स हैं जिन्होंने स्टीफन गोसॉन के बारे में लिखा है. ये वहां से क्वेश्चन है. देन मूविंग अहेड, जोसेफ एडिसन. जोसेफ एडिसन के मैगजीन के नाम पूछे. नाउ अगेन मैं सब स्टूडेंट्स को बोलती हूँ कि देयर इज मॉड्यूल नंबर 10 लैंग्वेज एंड पेडागोजी में हमने एक स्पेशल लेक्चर डाला है जिसमें हम बात करते हैं पॉपुलर जर्नल्स एंड मैगजीन्स. ये पांचों जर्नल्स जो आपको दिख रही है ना, ये बहुत ही फेमस जर्नल थी और ये हमारी एनलाइटनमेंट एज 1600s वाले पीरियड की जर्नल्स है. 1600 से 1750s 1780s के बीच की जर्नल्स है. बट इसके अलावा मॉडर्न एज में टी एस एलियट, वर्जीनिया वुल्फ, इन लोगों ने भी कई जर्नल्स में काम किया है. वो सब की पूरी लिस्ट इस लेक्चर में हम आपको देते हैं. सो प्लीज आप लैंग्वेज एंड पेडागोजी ये सब सेक्शंस मिस आउट मत करिएगा. बिकॉज काफी स्टूडेंट्स का मेरे पास फोन आया था, दे वर लाइक कि मैम हमें ये क्वेश्चन आया था एंड वी गॉट सो हैप्पी कि हमने ये लेक्चर पढ़ा और इससे ये डायरेक्ट क्वेश्चन था. सो दिस इज अगेन अ वेरी इजी क्वेश्चन. देन रेमंड विलियम्स, मैंने इतनी बार आपको दिखा दिया है. उनके चार वर्क्स में से कौन सा वर्क इज नॉट रिटन बाय रेमंड विलियम्स. थियरी में आप जब भी पढ़ते हो कोई भी राइटर तो आप उसके सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स जो उसने दिए हैं वो आप पढ़ोगे, साथ साथ उसके बुक्स के नाम आपको याद करने जरूरी है. विल्की कॉलिंस, काफी लोगों को लगता है मैम ये भी अगेन दिस वॉज अ वेरी वेरी टफ क्वेश्चन. विल्की कॉलिंस विक्टोरियन एज का एक बहुत फेमस राइटर है जो आप कई बार मिस आउट करते हो. विल्की कॉलिंस, आई विल शो यू. ये रहे विल्की विलियम, सॉरी विलियम विल्की कॉलिंस एंड ही इज राइट हियर. विक्टोरियन एज चैप्टर नंबर 10 के अंदर लेसन नंबर 27 में आपको मिल जाएंगे. ओके, देन इज थॉमस कार्लले, अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट विक्टोरियन राइटर. ये यहीं पे दिख रहे हैं आपको, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है. ऐसे इसके अंदर मैकाउलेज की जब हम बात करते हैं वहीं पे मैथ्यू आर्नल्ड के साथ में थॉमस कार्लले की बात होती है. वहां से एक क्वेश्चन आया जिनके वर्क्स के सिर्फ नाम पूछे गए हैं. अगेन थॉमस कार्लले नॉट अ वेरी इंपॉर्टेंट राइटर. सिर्फ नाम पता होता आप आराम से कर लेते. ये स्टोन्स ऑफ वेनिस जो आपको वर्क दिख रहा है ये वॉल्टर पेटर ने लिखा है ठीक इसके नीचे. तो अगर आपने ये लेक्चर मिस भी किया और ये लेक्चर आपको पता है तो भी आप एक स्ट्राइक आउट कर पाते कि ये करेक्ट आंसर है क्योंकि स्टोन ऑफ वेनिस इन्होंने लिखा ही नहीं है. ओके, वैसे ये क्वेश्चन गलत भी है बिकॉज सार्टर रिसार्टस जो है ये वर्क इनका नहीं लिखा हुआ है. ये क्वेश्चन गलत है पेपर के अंदर. बट अगर एक थॉमस कार्लले का एक और वर्क देते और आपने थॉमस कार्लले का लेक्चर मिस किया होता, नहीं पढ़ा होता, बट आपने इनका पढ़ लिया होता वॉल्टर पेटर का, तो आपको पता होता स्टोन ऑफ वेनिस इनका लिखा हुआ है. ओके, नाउ वी मूव अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट से. ये देखिए चारों अमेरिकन राइटर्स है, अर्नेस्ट हेमिंग्वे, विलियम फॉल्कनर, हर्मन मेलविले, मार्क ट्वेन. इन चारों के स्मॉल वर्क से क्वेश्चन आया है. जैसे अगर आपको याद हो हम लोगों ने अभी टाइपी और पीप ऑफ द पुलिसियन लाइफ के बारे में बात करी थी, स्टार्टिंग में हर्मन मेलविल का क्वेश्चन था. सेम क्वेश्चन आप सोचिए एक ही पेपर के अंदर दो बार सेम क्वेश्चन आया है. तो अगर आपने पढ़ा होता हर्मन मेलविल को तो आप आराम से वो क्वेश्चन भी सही कर पाते और इस क्वेश्चन को भी इससे मैच कर पाते. तो आप देखिए नेट के पेपर में कई बार तो आपको फोकट के नंबर मिल जाते हैं क्योंकि पेपर थोड़ा लूजली डिजाइन होता है. एक ही राइटर के सेम वर्क से दो क्वेश्चन पूछ लेते हैं तो अगर आता है तो दोनों आता है, नहीं आता तो आप चार नंबर एक साथ मिस आउट करेंगे. स्टुअर्ट हॉल से अगेन क्वेश्चन है, इस बार इन्होंने भर भर के स्टुअर्ट हॉल से क्वेश्चन दिया है तो बता नहीं सकते. देखिए कई बार ये लोग मार्क्सिज्म के पीछे पड़ जाते हैं तो सारे क्वेश्चन मार्क्सिज्म से देते हैं, इस बार इन्होंने न्यू हिस्टोरिसिज्म के पीछे पड़े. तीनों राइटर्स को बार बार इन्होंने पेपर में पूछा. ओके,
देन टीएस इलियट अगेन आई एम नॉट डिस्कसिंग क्योंकि मेजर राइटर पता ही होना चाहिए. देन हम बात करते हैं एंटन चेकॉव, रशियन लिटरेचर. जब हम यूरोपियन लिटरेचर के अंदर जाते हैं तो रशियन लिटरेचर में एंटन चेकॉव है, जिनका चेरी ऑर्चर्ड करके एक बहुत ही फेमस वर्क है जिसे डिटेल में पढ़ना जरूरी है. उसके अलावा इनके माइनर वर्क्स के टाइटल पता होना जरूरी है. उसमें से ये क्वेश्चन आया है इनका. ओके सो एंटन चेकॉव, आई विल जस्ट सर्च. ये रहे एंटन चेकॉव, चैप्टर नंबर 27, रशियन लिटरेचर के अंदर. ओके सो जो भी स्टूडेंट्स फ्री ऑफ कॉस्ट भी पढ़ रहे हैं, जो हमारे कोर्स का पार्ट नहीं है, प्लीज हाथ जोड़ के एक बहुत ही नम्र निवेदन मैं आपसे कर रही हूँ शुद्ध हिंदी में, कि ये लिस्ट जरूर चेक करें और इसमें जितने राइटर्स लिखे हैं उनको अपने नोट्स में शामिल करें. नोट्स कैसे बनाने हैं उसके लिए मैंने आपको शोकेस कर दिया है. माइनर राइटर्स के नोट्स कैसे बनाने हैं और मेजर राइटर के. माइनर राइटर के अभी हमने देखा जॉन डन मिल्टन देखा, हमने जॉनाथन स्विफ्ट देखा. माइनर राइटर में हमने रिचर्ड लवलेस देखा, हमने जॉन एल्विन देखा. ओके एंड हरमन मेलविल इज अ मेजर राइटर. बट आप कैसे नोट्स बनाएंगे वो आई एम जस्ट शोइंग यू, कि इस टाइप के आप नोट्स बना सकते हैं इस टाइप से. आपको बस ये अनफिनिश्ड वर्क है बिली, बट इतना इतना पता होना जरूरी है. तो आप ऐसे नोट्स बना सकते हैं. ये मैं जब अपने नोट्स बनाया करती थी तब मैं ऐसे नोट्स बनाती थी, इसलिए मैंने इसमें डाला है. अब जो हम अपने स्टूडेंट्स को नोट्स देते हैं वो इस टाइप के होते हैं, ऐसे नोट्स होते हैं जिसमें इमेजेस वगैरह होती है, सो दैट आपको याद करने में आसानी रहे. बट आप चाहें तो उन पीडीएफ से पढ़ सकते हैं. जो लोग खुद से नोट्स बना रहे हैं वो इस टाइप से नोट्स बनाए. ओके राइट, नाउ वी मूव अहेड टू द नेक्स्ट वर्क. ओके अब तो ज्यादा कुछ है नहीं. देखिए हम पहुंच गए थे क्वेश्चन नंबर 90 पे, तो अब हमारे पास 10 डायरेक्टली रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस हैं. इनमें आपको आपका अगर लैंग्वेज पे कमांड है, आप अगर ढंग से पैसेज पढ़ रहे हैं तो आप आराम से अटेम्प्ट कर सकते हैं. दो पैसेजेज है, पांच पांच क्वेश्चन आए हैं. सो विद दैट नोट वी फिनिश आर एनालिसिस ऑफ पेपर टू और शिफ्ट टू, सॉरी पेपर टू एंड शिफ्ट टू दोनों. ओके कल हमने यूट्यूब पे बात करी थी पेपर टू ऑफ शिफ्ट वन की, आज हमने बात करी है पेपर टू ऑफ शिफ्ट टू की. कल वाला वीडियो में मैंने ये सब ऐसे एक्सप्लेन नहीं किया था बिकॉज इट वॉज ऑल्सो न्यू फॉर मी. सो आई वॉज जस्ट डिस्कवरिंग कि कौन से मेथड से आप लोगों को मैं अच्छे से समझा पाऊंगी कि कैसे आपको दिसंबर के लिए पढ़ाई करनी है. सो दोज ऑफ यू हु हैव बीन वॉचिंग दिस लाइव सो फार, आई एम वेरी वेरी थैंकफुल टू ईच वन ऑफ यू एंड आई एम वेरी हैप्पी दैट आपने ये लाइव यहाँ तक देखा. अगेन आई विल शो यू द कट ऑफ वेरी क्विकली. जिन लोगों ने भी स्क्रीनशॉट नहीं लिया है आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट. ओके सो दिस इज द कट ऑफ. पेपर के बारे में अगर मैं एक लाइन में डिस्क्राइब करूं, पेपर वॉज इजी टू मॉडरेट के बीच में, इट वॉजेंट मॉडरेट ऑल्सो. दैट इज वाई आई एम सेइंग कि कट ऑफ 58 जेआरएफ की कट ऑफ 64 चली जाएगी बिकॉज पेपर वॉजेंट डिफिकल्ट. उनके लिए डिफिकल्ट होगा जिन्हों को या तो ये नहीं पता है कि राइटर्स किस तरीके से पढ़ने हैं या फिर उनको कौन से राइटर्स पढ़ने ये नहीं पता है. दोनों चीजें मैंने आपको बता दी है. लिंक अभी आपको चैट में मैंने दे दिया था कैसे आप पेपर डाउनलोड कर सकते हैं एंड कैसे आप ये जो मॉड्यूल वाइज सिलेबस मैंने दिखाया है ये फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, इसे आप यूज करके अपनी प्रेपरेशन कर सकते हैं. साथ में नोट्स कैसे बनाने हैं उसके लिए मैंने आपको मेरे कोर्स के पीडीएफ दिखाए हैं कि इस तरह के पीडीएफ हम स्टूडेंट्स को देते हैं, हम उन्हें नोट्स बना के देते हैं जिससे उनका काम सिर्फ याद करने का रहे. आप अगर नोट्स बना रहे तो आप भी इसी तरह के नोट्स बनाने की कोशिश करिए. ओके सो दिस वॉज इट, दिस इज इट अबाउट द वीडियो. आई एम गोइंग टू सी यू वेरी वेरी सून विथ इन माई नेक्स्ट यूट्यूब लाइव और वी आर गोइंग टू ऑल्सो पोस्ट सम अदर इम्पोर्टेंट वीडियोज ऑन द चैनल. मीन वाइल आज सोने से पहले प्लीज वॉच ग्लोब थिएटर का व्लॉग एंड पैराडाइज लॉस्ट का समरी विच इज देयर ऑन यूट्यूब. आप टाइप करेंगे ग्लोब थिएटर बाय अर्पिता करवाई यूल गेट माई वीडियो, आप टाइप करेंगे पैराडाइज लॉस्ट बाय अर्पिता करवाई यूल गेट माई वीडियो. दोनों वीडियोज देखिए. ग्लोब थिएटर के वीडियो से आपको थोड़ा सा अलग अंदाजा लगेगा कि कैसे उस टाइम रेनेसा एलिजाबेथन पीरियड में थिएटर्स होते थे. एंड साथ में अब जब आप पैराडाइज लॉस्ट का वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कोई भी मेजर टेक्स्ट के क्या क्या चीजें आपको अपने नोट्स में शामिल करनी है. राइम ऑफ द एंशियंट मैरिनर पे भी एक वैसा ही वीडियो हमने डाला है जो हमारे ऑनलाइन कोर्स का पार्ट है. यू कैन ऑल्सो वॉच दैट टू नो कि पोएम्स को आपको किस तरीके से पढ़ना है. Okay, so that's it from my side for this video lecture. I'll meet you very soon in the next video lecture. Till the time we meet next, happy learning, keep loving literature, and stay tuned to arpitakarwa.com.